Now I request Ms. Ami Uke to introduce Advocate Dr. Suresh Pane, sir. महाकारुणिक गौतम बुद्ध आणि ज्यांच्यामुळे आम्ही इतकं शिकू शकलो असे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांना सर्वप्रथम वंदन करते आणि मंचावर उपस्थित आदरणीय अतिथी आणि येथील सर्व गुणवंत प्रेक्षकांना माझा जयभीम. आय हॅव बीन गिव्हन दिस एक्स्ट्रॉर्डिनरी ऑपॉर्च्युनिटी टू इंट्रोड्यूस आर नेक्स्ट चीफ गेस्ट. ही इज सच अ वेल नोन पर्सनॅलिटी दॅट हिज नेम इटसेल्फ स्पीक्स volumes of his achievements and his contributions to our movement. Besides being a legal luminary, a prolific writer, a social thinker, a social political activist, he is also an outstanding orator. He leads the Bombay Port Trust's SCST OBC Employees Welfare Association and its Workers Union. He is the Vice President of All India Port and Dock Workers Federation. He is the founder of Mumbai Mahanagar Palika's Bahujan Employees Welfare Association and Mukadam Kamgar Welfare Sangh, and also the philosopher and guide of All India Dr. Babasaheb Ambedkar Advocates Association. He is the president of ONGC ST Employees Association. While seamlessly handling all these responsibilities, he is also the founder and head of a legal services firm, New Era Juris LLP. In his 25 years of career as a law professor, he has to his credit more than 10 books, 7 monographs, and 50 articles on issues ranging from law to politics and economics. His glimpses of socio-cultural revolts in India, Indian constitution law dynamics and challenges, and the man who codified Indian independence are some of his important literary contributions. He has contributed more than 50 research papers in national and international seminars and conferences. He himself has been chief organizer of many such events. After taking a voluntary retirement, he has devoted his entire time to Dr. Babasaheb Ambedkar's mission. He holds a PhD from the University of Mumbai in constitutional law. Currently, he is an international visiting scholar for Sage Colleges, USA. All my friends are waiting to hear him. I welcome Dr. Suresh Mane to the dais. I request everyone to welcome him with a round of applause. Playing a role of sometime defender and sometime attacker. Our ideology struggle. Several movements in the Indian media dominated by certain sections, as we know very well. Professor B.L. Jadhav, Sangeeta, Balirao, the whole organizing team, Dr. Rahul, professors, you all are there. Let me begin with the rider. First, let me ask you, should I speak in English only, or Hindi, or Marathi, or three together? Hindi. Okay. Therefore, sometimes consultation process is not desirable. And one should go on implementing a decision without a consultation. I came to know what you want. Accordingly, your need, I will change my language. Hindi bhi hogi, Marathi bhi hogi. Mujhe is samay aapne khada kiya hai jab 3:50 ho chuke hai. So almost 4 o'clock. Hall is up to 6 o'clock. 2 hour journey. Little bit can be here and there. That can be adjusted. And again, we have a question answer session, interaction session. So all those who are standing place, you can take the seats comfortably and you can enjoy the participation. Dosto, ye khushi ki baat hai ki
हम एक आज ऐसे ऑडियंस के साथ मिल रहे हैं जो कन्वेंशनल ऑडियंस नहीं है. कन्वेंशनल ऑडियंस एक अलग ढंग का होता है. जब इसके पहले जब जानकारी दी थी कि ये प्रोग्राम का मकसद क्या है, किसको कनेक्ट करना है, और इसको कनेक्ट करने के मकसद से आपने एक सेंट्रल थीम रखी है आज के प्रोग्राम में, और आपने थीम रखी है वो है डायनामिक्स ऑफ अंबेडकरिज्म. और जब डायनामिक्स ऑफ अंबेडकरिज्म थीम रखी है तो हमें अंबेडकरिज्म भी मालूम होना बहुत जरूरी है, तब डायनामिज्म मालूम होगा. मगर जब से जाधव साहब मना ले आम्ही बरेच लोक बुद्धिस्ट बुद्धिस्ट बनतात पण बुद्धिस्ट काही समजतच नाही. तो हमें डायनामिक्स ऑफ अंबेडकरिज्म मालूम होना चाहिए, तो अंबेडकरिज्म मालूम होना चाहिए. मैंने प्रेजेंटेशन को तो शुरुआत नहीं की लेकिन मैंने एक इसमें समाप्त किया है. इसको आज हम अंबेडकरिज्म कहेंगे, वो रूल इंडिया मूवमेंट है. हम उसको रीडिफाइन करते हैं. अंबेडकरिज्म इज नॉट ओनली एन आइडियोलॉजी और द स्ट्रगल ऑफ द मोस्ट ऑफ्रेस्ड और द डिप्रेस और मार्जिनलाइज, आप कुछ भी कहो, ये तो है ही. लेकिन इसके आगे जाकर एक रूल इंडिया मूवमेंट है. अब देखो परसेप्शन की बात है. इसके पहले डॉक्टर स्वप्निल ने एक प्रेजेंटेशन दिया और उसमें कोलंबिया यूनिवर्सिटी का रेफरेंस देकर 2013 टू 2023 आपने इसको एजुकेशनल डिकेड करार दिया. जब 2001 की शुरुआत हुई तो मैसूर के पास एक बड़ी एनजीओ काम करती है कर्नाटक में, तुमकुर के जगह, उसका नाम तुमकुर के है. उसमें एक अपने एक मैरिड कपल है, मिस्टर एंड मिसेस वो के एनजीओ चलाते हैं. और उन्होंने जैसा 2001 शुरू हो गया, उन्होंने कहा कि ये 2001 ये 21st सेंचुरी है और ये अंबेडकर एरा है. पोस्टर छापे, हैंडबिल छापे, बड़ी पब्लिसिटी. अब एनजीओ है, एनजीओ अपने आप में कहेगी अंबेडकर सेंचुरी है तो अंबेडकर सेंचुरी तो नहीं होती. इस बात को आज हमें तो समझने में कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए ना. मैं जब ये कह रहा हूं तो हमें मूवमेंट या कंटेम्पररी इवेंट समझने हैं तो हमें इमोशंस के आधार पर नहीं समझने चाहिए. भावनाओं के आधार पर कोई मूवमेंट का मूल्यांकन करे तो थोड़ी गड़बड़ हो सकती है. इसलिए हम लोगों के भी अलग अलग परसेप्शन है. एजुकेशन फील्ड में काम करने वाले लोगों का एक परसेप्शन अलग होगा. इकोनॉमिक लेवल पे जैसे दलित एंटरप्रेन्योर को पूछे आपका क्या है परसेप्शन अंबेडकरिज्म का, तो वो कहेंगे हमारे आज 10 एंटरप्रेन्योर है, वो 100 होंगे तो हम समझेंगे अंबेडकर मूवमेंट सफल हो गई. एजुकेशन के फील्ड में काम करने वाले कहेंगे कि आज हमारे 20 है कॉलेजेस, जब वो 50 हो गए तो हम समझेंगे हमारी मूवमेंट कामयाब हो गई. देखो अंबेडकरिज्म ऐसे सिंगल सिंगल पीस में मेजरमेंट करने की मूवमेंट नहीं है. अंबेडकर मूवमेंट को समझना है तो उसको कॉम्प्रेहेंसिव मैनर में समझना पड़ेगा. हम एक एजुकेशनल एंगल हो, सोशल एंगल हो, रिलीजियस एंगल हो, पॉलिटिकल एंगल हो, कल्चरल एंगल हो, इसको अगर सेपरेट सेपरेट करके समझने की कोशिश करेंगे तो बड़ी भारी गलती होती है. इट्स अ बिग मिस्टेक. और इसलिए मूवमेंट को चाहे हमारी हो या और किसी की हो, चाहे हमारे साथियों की हो या और किसी की हो, दैट नीड्स टू बी अंडरस्टूड इन अ कॉम्प्रेहेंसिव मैनर, इन अ क्रिस्टल क्लियर मैनर. यहां तो डायग्नोसिस शुरू होता है. जैसे कि कहा कि ट्रीटमेंट की जरूरत है, ट्रीटमेंट के पहले जो डायग्नोसिस है वो डायग्नोसिस की जरूरत है. एंड आई एम मेकिंग द डायग्नोसिस नाउ. लुक एट हियर, फर्स्ट टाइटल है हु आर वी,
where are we heading? अरे तो सवाल दिमाग में कई सवाल खड़े कर देगा ना कि हम कौन है, जो शायद हो सकता है प्रोफेसर विवेक कुमार जी ने आइडेंटिटी बात की होगी मॉर्निंग सेशन में, क्योंकि सोशियोलॉजी में आइडेंटिटी की एक बड़ी बड़ी अपनी वैल्यू है, और इसलिए मैं वही सवाल पूछ रहा हूं, हुआ अभी वेर आर वी रेडी। और इसकी शुरुआत कहते हैं मैंने एक ही दो सेंटेंस में थोड़ा जवाब देने की कोशिश की है, क्या है आप कर सकते हैं कि दोज वॉन्ट टू डिसएम्पावर अस, दोज वॉन्ट टू फर्दर मार्जिनलाइज अस, दोज वॉन्ट टू फर्दर अप्रेस डिस्क्रिमिनेट सेग्रीगेट अस, दे आर वर्किंग ओवर टाइम एंड वी आर द पीपल हु ऑलवेज से वी डोंट हैव टाइम। नहीं नहीं हमारे पास टाइम नहीं है, बात छोटी सी है लेकिन मैसेज उससे जो कन्वे होता है वो बहुत सारा हो जाता है। आपको पहले सवाल पूछ रहा हूं, व्हाट इज आवर लाइफ गोल, हमारी जिंदगी का मकसद भी कोई होता है कि नहीं? अगर मकसद नहीं है तो फिर सवाल ही अलग है। दूसरा है कि उसको हम अचीव कैसे करने वाले, अचीव करने के रास्ते क्या होंगे, मेथड्स क्या होंगे, यह सबसे बड़ा सवाल है। आर वी फॉर आवर सेल्स, आवर नियर एंड डियर ओनली, मेरे बाबा आपने मुझे बड़ा किया बस उनके प्रति ही मैं जिंदगी भर समर्पित रहूंगा, मेरे घर वाले ने मेरी बहुत चिंता की, क्या इसके लिए हम सीमित हैं? एक बड़ा सवाल है। जिनको बड़ी मूवमेंट की बात करना एक बहुत बड़ी बात है, और बहुत बड़ी बातें करने के वक्त ये बातें बिल्कुल उसके सामने कोई मायने नहीं रखती, लेकिन जब तक आप इसको मेंटली लेवल पे तैयार नहीं होगे तब तक मैं बात तो करते रहूंगा कि अंबेडकरिज्म पूरे दुनिया में फैलना चाहिए, और मैं शाम को घर पहुंचना है समय पे, बीवी मेरा इंतजार कर रही है, लड़का मेरा इंतजार कर रहा है, ये आपको इसी में सोचना पड़ेगा, ये ध्यान में रखें, चाहे बुद्धिज्म की बात करिए या अंबेडकरिज्म की बात करिए, वेदर इट स्टैंड फॉर इंडिविजुअल लिबरेशन और कलेक्टिव लिबरेशन, एक बड़ा सवाल है। वेदर अंबेडकरिज्म स्टैंड फॉर इंडिविजुअल लिबरेशन, बुद्धिज्म स्टैंड फॉर इंडिविजुअल लिबरेशन और कलेक्टिव लिबरेशन, बहुत बड़ी बात है। कोई नहीं कहेगा कि इंडिविजुअल लिबरेशन की बात है, यह कलेक्टिव लिबरेशन की बात है। और इसलिए हमारे में से कई लोग कहते हैं नहीं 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 मैं अपना घर परिवार संभालूंगा तो हर समाज सुधरेगा, तो ये अपना परिवार देखेंगे, ये अपना परिवार देखेंगे, हर कोई अपना अपना परिवार देखेगा तो फिर समाज खड़ा होगा, ऐसा कभी होता नहीं। लेकिन हमारे में से बहुत से बुद्धिजीवी इस बात को रखते कि हर एक आदमी ने अपना अपना घर सुधारना चाहिए, वो तो सुधारने की तो बेचारा कोशिश तो करता रहता है, कौन चाहेगा कि मेरा घर ना सुधारे, कौन चाहता है कि मेरे बच्चे ना पढ़े, मेरे घर वाले ना ठीक ठाक रहे, कौन चाहता है? लेकिन यह धारणा बनाई जाती है कि हमें दूसरों की अपलिफ्टमेंट के लिए इंपावर के लिए कोई करने की जरूरत नहीं, हर एक अपना अपना आदमी घर परिवार इंपावर करे उससे होगा। ये फिर एक थोड़ी सोच प्रॉब्लमेटिक सोच है। व्हाट आर वी टुडे, इज आवर ड्यू टू आवर पर्सनल फैमिली एफर्ट्स ओनली, ये आपको जेनेसिस तक लेके जा रही है बात। जैसे हमारे सामने अभी एक काजी ने गीत गाया, क्या वो गीत भी कोई हमारा किसी समय का रास्ता था, जरिया था जिसके कारण आज हम यहां पहुंचे? ये बहुत बड़ी बात आपके दिलो दिमाग में होनी चाहिए, बड़ी बात होनी चाहिए। हम जो समझते, हमारे से कई लोग समझते, आज मैं डॉक्टर हूं, इंजीनियर हूं, मैंने बहुत बड़ी मेहनत की, मैं हॉस्टल में भूखा रहा, पढ़ाई की, इसलिए मैं डॉक्टर बना। तो ये जो कह रहे हैं उसमें 25% सच है, 75% अधूरा है। 75% ये है कि तेरे को स्कूल में दाखिला मिलने के लिए किसी ने तो किसी ने आंदोलन किया, तेरे लिए किसी ने किसी जगह रखी है, तेरे लिए किसी ने किसी जगह रखी है, ये सारे थे इसलिए मैं यहां तक पहुंचा।
मैं एक बार जैसे केरला का प्रभारी बन के गया था तो गुरुवायूर मंदिर बहुत बड़ा फेमस मंदिर है। जिस गुरुवायूर मंदिर में जो भी केरला में चला जाता है वो हर आदमी गुरुवायूर के मंदिर में जाता है। हमें मंदिर से कोई लेना देना नहीं, मैं देखने को गया था गुरुवायूर मंदिर क्योंकि वहां बड़ा टेम्पल एंट्री सत्याग्रह 1924 में हुआ था वाइकोम में, सॉरी गुरुवायूर में। जब गया था तो मैं वैसे गेट तक पहुंचा तो वहां का आदमी आया, कहने लगा सर शर्ट उतारो। बोला क्यों भाई? नहीं ऐसे अंदर नहीं जा सकते। मैं बोला पहले शर्ट नहीं थे तब अंदर नहीं जाने थे। अब शर्ट है कहते उतारो। बड़े मुश्किल से पहनने को मिले उसको कह रहे उतारो। बोला नहीं जाना, नहीं जाना, मुझे अंदर भी नहीं जाना, अंदर वाले को मेरी जरूरत है तो बाहर आ, वो आएगा नहीं। इसलिए ये बड़ा सवाल है कि हर एक आदमी आज का जो भी पढ़ा लिखा है अगर वो कहेगा कि मैं अपने माँ बाप के कारण हूं, मैं मेरे अपने घर परिवार के कारण हूं, मेरा चाचा चाची दादा दीदी इनके कारण हूं, बकवास झूठ। आई एम अ सोशल प्रोडक्ट, ये आपको मालूम होना चाहिए। मैं सोशल प्रोडक्ट हूं, सोशल स्ट्रगल का प्रोडक्ट हूं। उसके आगे थोड़ा प्रवास करे तो मैं यहां तक, चाहे एडवोकेट है, डॉक्टर है, आईटी है, जो भी है, वहां पहुंचने के लिए किसी ने अपना त्याग बलिदान योगदान दिया है। आइए, और इसी के साथ जैसे मैंने कहा कि यह सब समझने के बाद मुझे मालूम होना चाहिए ना कि मुझे क्या करना है, व्हाट इज माय रोल। नहीं तो ठीक है, मैं सब कुछ हो गया, मुझे क्या करना है मुझे खुद को मालूम नहीं। जंगल में शिकारी जाता है, जाने के पहले वो दिशा दिखाने वाला क्या यंत्र होता है उसको, वो क्या है, कोई एडवाइस देता है यार वो लेके जा। वो दुकान में जाता है, दुकान वाला पूछता है वो एक कांटे वाला चाहिए कि दो कांटे वाला, वो बोलता है मैंने तो सुना है एक ही कांटा होता है उसमें, दो कांटा कैसे हो गए? बोले एक ही तो होता है। बोले एक में होता है क्या? वो बोलता है एक में रहेगा तो एक ही होगा, वो आपको बताएगा कि ये ईस्ट है या वेस्ट है, नॉर्थ है या साउथ है। और बोले दो कांटे वाला क्या बोलेगा? दो कांटे वाला बताएगा, एक कांटा तो बताएगा ये ईस्ट है या वेस्ट है, नॉर्थ है या साउथ है, दूसरा कांटा बताएगा तू कहां खड़ा है, वेर यू आर एग्जैक्ट, व्हाट इज माय रोल। ठीक है, बाबा साहब ने तो अपनी इनिंग खेल के पूरी की है, मेरी इनिंग क्या है, मेरा काम क्या है? ठीक है, मेरे पुराने माँ बाप है जिनको अता पता नहीं, वो बेचारे बाबा साहब के गुणगान में जिंदगी लगाए, मैं समझ सकता हूं, करना भी चाहिए। लेकिन जो बाबा साहब को ज्यादा समझते हैं उनकी ज्यादा जिम्मेदारी अगर वो नहीं परफॉर्म होती है तो मेरा रोल क्या? और ये यूथ को ये बेसिक सवाल दिमाग में होने चाहिए। जो भी अंबेडकराइट यूथ अपने आप को मानता है, ठीक है हम अलग अलग प्रोफेशन में होंगे, अपने जिंदगी के अलग स्तर पे होंगे, लेकिन दिस इज द बेसिक, ये आपके रूट कट नहीं होने देंगे। आपके एक बात ध्यान में रखना, अगर आपके रूट कट गए तो बहुत प्रॉब्लमेटिक एरिया में आप एंटर करते हैं। रूट कट नहीं होना चाहिए कभी। हम लोग ये भी कहते हैं कि नहीं नहीं अपने बच्चों को ये चीजें क्यों बताएं, भूल देना चाहिए उन्होंने। अगर वो भूल देना चाहिए तो 6 दिसंबर कौन सा दिन है वो भी तो भूल सकते हैं ना, बाबरी मस्जिद गिराने का दिन है, ये भी तो हो सकता है। इसलिए आपको बताना पड़ेगा 6 दिसंबर क्या है, आपको ये आर्टिकुलेट करना पड़ेगा। अगर ये आर्टिकुलेट नहीं करोगे तो बाकी सारा आर्टिकुलेट करने वाला मैकेनिज्म तो पूरी शक्ति से लगा है ना, आप कितने दिन छिपोगे, कितने दिन छिपोगे, आपके बच्चे कितने दिन छिपेंगे। और इसीलिए ये सारा बेसिक हर कोई अंबेडकर यूथ है, यंगस्टर है,
ये इसको दिला दिमाग में होना चाहिए। इसको समझे बगैर हम कहेंगे हम आगे चलने की कोशिश करेंगे, फिर थोड़े सवाल खड़े हो सकते हैं। मैं उन सारे सवालों का जवाब इसमें देने की कोशिश कर रहा हूं, और मैं खुद नहीं कोशिश कर रहा, मैं बाबा साहब का सहारा लेकर कोशिश कर रहा हूं। जो पहले स्लाइड में मैंने आपके सामने सवाल रखे उसके जवाब मैं बाबा साहब के माध्यम से ले रहा हूं, क्योंकि मैं अगर खुद के जवाब दूंगा तो ऑथेंटिक नहीं होंगे, कभी सही भी नहीं होंगे, उसके बारे में वाद विवाद भी हो सकता है। इसलिए मैं मेरे जवाब ना देती हूं, मैं बाबा साहब अंबेडकर के जवाब दी उनके माध्यम से ले रहा हूं। ये इनके अलग अलग समय के कोट है, बाबा साहब के कोट से। अब ऐसे कई सारे हैं, इसमें से कुछ गिरे चुने मैंने आपके सामने रखे। एक जो पहला कोट है, नॉलेज इज अ पावर, ये कहां सेंटेंस से यूज किया है बाबा साहब ने पता है आपको? कोई बता देगा मुझे? ये तो फ्रांसिस बैकन का फेमस कोटेशन है, फ्रांसिस बैकन का फेमस कोटेशन है, नॉलेज इज पावर। लेकिन जब पुणे में स्टूडेंट्स के लिए फंक्शन रखा गया था 1927-28 की बात है, और सब बाबा साहब चाहते थे कि अंबेडकर स्कूल ऑफ पॉलिटिकल थॉट ऐसे एक संस्था शुरू की जाए जो हमारे स्टूडेंट्स को, हमारे मिनिस्टर्स को पॉलिटिकल ट्रेनिंग देने की बात करे। आपको मालूम होना चाहिए टीएन सेशन रिटायर हो गया, उसने पुणे में एक इंस्टीट्यूट खोली है, इंस्टीट्यूशन ऑफ गवर्नेंस, ये ट्रेनिंग देने का काम करती है। ये इंडिया में जो एमपी एमएलए बनते हैं उनके हर सालाना एक टूर जाती है येल यूनिवर्सिटी में, अमेरिका की यूनिवर्सिटी में, उनको वहां पॉलिटिकल ट्रेनिंग दिया जाता। हमारे आदमी के पास कौन सा ट्रेनिंग है भाई, कौन सा ट्रेनिंग है? बाबा साहब अंबेडकर की यह चाहत थी कि हमारे स्टूडेंट्स के लिए, स्टूडेंट्स डे से लेकर एक ऐसा ट्रेनिंग स्कूल बने। उन्होंने बना दी, कुछ दिन चला भी, लेकिन बाद में नहीं चल पाया। उसमें यह पहला कोटेशन बाबा साहब का स्टूडेंट्स के बारे में था, नॉलेज इज अ पावर। फुले ने इसको अलग शब्द में बताया, फुले, महात्मा फुले एक ही शब्द में इसको अलग ढंग से बताते, सारे शूद्रों का सत्यानाश क्यों हो गया, अज्ञान के कारण हो गया, है ना, अज्ञान के कारण हो गया। महात्मा फुले तो एक ही सेंटेंस में बता देते, बाबा साहब अंबेडकर उसको नॉलेज इज अ पावर, ये आपको ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं। विदाउट नॉलेज नो फ्रीडम, क्योंकि जिसको अवेयरनेस है, नॉलेज है, उसको ही फ्रीडम की वैल्यू समझेगी ना। इसलिए बाबा साहब का टेल, कम टू द अनदर कोटेशन, टेल द स्लेव दैट यू आर अ स्लेव, देन ही विल रिवॉल्ट। उसको नॉलेज देना चाहिए, उसको बताना चाहिए, उसको एहसास होना चाहिए, देन ही विल रिवॉल्ट, अदरवाइज ही विल नॉट रिवॉल्ट, रिमेंबर। सो कोटेशन इज वेरी क्लियर, टेल द स्लेव दैट यू आर अ स्लेव, देन ही विल रिवॉल्ट। फ्रीडम की जो लड़ाई, जंग जिनको लड़ना है, उनको ये बात को ध्यान में रखना चाहिए कि पूरी जंग की लड़ाई अधूरे ज्ञान के ऊपर नहीं लड़ी जा सकती, पूरी आजादी की लड़ाई अधूरे ज्ञान के आधार पर नहीं लड़ी जा सकती, आपको उतना ही ज्ञान संपन्न होना पड़ेगा। अगेन स्टूडेंट्स को बाबा साहब का मैसेज, स्टडी सर्विस एंड सेक्रीफाइस, ये बाबा साहब का कोट, स्टडी सर्विस एंड सेक्रीफाइस। हम कितना आर्टिकुलेट कर पाते, हमारा इस बारे में कितना आर्टिकुलेशन है, वो बड़ा मामला है, लेकिन ये स्टडी सर्विस एंड सेक्रीफाइस। देखो बड़े जो लीडर होते हैं उनके एक ड्रीम्स प्रोजेक्ट रहते हैं। 1917 में रशियन रिवॉल्यूशन के समय मॉस्को यूनिवर्सिटी के सारे स्टूडेंट्स ने लेनिन को पूछा कि सोवियत यूनियन में रिवॉल्यूशन सक्सेसफुल करने के लिए क्या करना चाहिए, आप बताओ। लेनिन ने कहा, योर फर्स्ट जॉब इज स्टडी, सेकंड जॉब इज स्टडी, थर्ड जॉब इज टू स्टडी। उन्होंने नहीं कहा कि स्कूल कॉलेज छोड़ के बाहर आ जाओ, ये एक मॉडल है। दूसरा मॉडल मोहनदास करमचंद गांधी का मॉडल है, आजादी नहीं मिल रही, छोड़ो भारत चल रहा है, शाला कॉलेज छोड़ो बाहर आ जाओ। रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा, सबसे बड़ी
भूल गांधी जी जो बहुत सारी है उसमें ये एक बड़ी भूल है रविन्द्रनाथ टागोर में। रविन्द्रनाथ टागोर आगे कहते हैं उस समय जो इंडिया का छात्र भारत निकला वो बाद में आज भी अंदर जाने को ले तैयार नहीं है। जिम्मेदार कौन है आप समझ सकते हैं। बाबा साहब अम्बेडकर एजुकेशन फुले लेकिन एजुकेशन के साथ सर्विस है और सर्विस के साथ सैक्रिफाइस है। ये 3 S आप कह सकते हैं। आप सिर्फ स्टडी करते रहोगे नहीं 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 मेरे को जिंदगी भर पढ़ना है तेरी पढ़ाई काम कब आएगी काम कब आएगी। नहीं मुझे आज बहुत डिग्री ली आज पीए ले ली कल एमए ले ली परसों पीएचडी ले ली पीएचडी इकोनॉमिक्स में पीएचडी मैथमेटिक्स में पीएचडी लॉ में जिंदगी भर पढ़ता रहेगा तो ये बाकी का क्या होगा काम कब आएगा। तो ये भी हमारा नजरिया होना चाहिए कि हम अपने सेल्फ इंडिविजुअल प्रॉस्पेक्ट्स एंड पर्सनालिटी के चक्कर में आई एम वेरी क्लियर इन यूजिंग द वर्ड्स थोड़े आपको हार्ड हिटिंग भी लग सकते हैं और लगने भी चाहिए क्योंकि परिवर्तन का कारवा सॉफ्ट वर्ड से नहीं होता ये हार्ड वर्ड्स ही लगते हैं उसमें उतना प्रेशर होना चाहिए फील होना चाहिए। तो ये सर्विस और सैक्रिफाइस की भावना हमारे यंगस्टर्स में यूथ में जैसे नॉलेज के लिए बड़ी पैमाने पे पनपती है वो सर्विस और सैक्रिफाइस के लिए भी पनपनी चाहिए। आवर स्टूडेंट शुड लर्न एंड लीड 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 लर्न एंड लीड। लर्निंग के लिए वाले तो बहुत होते हैं ना लीड करने वाले हमेशा कम होते हैं इनिशिएट करने वाले बहुत कम होते हैं और इसलिए हमारा यूथ हमारा अंबेडकराइट यूथ वो सिर्फ स्टूडेंट बन के नहीं रहना चाहिए वो लीड करने वाला भी बनना चाहिए। मैं तो स्टूडेंट बन के क्या एबीवीपी के अंदर लीड करेगा दिस इज वेरी क्लियर कहां लीड करेगा कौन लीड करेगा उसको। अगर उससे पढ़े लिखे आदमी को कोई और कोई लीड करेगा गॉन एवरीथिंग फॉरगेट। इसलिए अवर स्टूडेंट्स अवर यंगस्टर्स अवर अंबेडकराइट यूथ मस्ट हैव कैपेसिटी नॉट मेयरली टू ट्रेड द पाथ ऑफ पर्सनल हैप्पीनेस बट टू लीड कम्युनिटी टू बी फ्री स्ट्रांग एंड रिस्पेक्टेड। भावना क्या है मैं मेरे जिंदगी में बड़ा सबसे बड़ा डॉक्टर बनना चाहता हूं इंजीनियर बनना चाहता हूं आईटी एक्सपर्ट बनना चाहता हूं बल्कि क्या करेगा सिलिकॉन वैली में जाके बैठूंगा मिले कि कोई अमेरिकन लड़की के साथ शादी करूंगा और वहीं बैठूंगा। बूढ़े मां बाप तो यही रहेंगे ना हा? अगर ये पाथ है तो दिस इज अंबेडकर अगेन सेकंड हाफ बट टू लीड कम्युनिटी टू बी फ्री स्ट्रांग एंड रिस्पेक्टेड। इसीलिए मैंने कहा वी आर नॉट द इंडिविजुअल प्रोडक्ट्स वी आर द सोशल प्रोडक्ट्स और सोशल प्रोडक्ट्स हैव अ सोशल यूटिलिटी सोशल यूटिलिटी। अगर सोशल यूटिलिटी की भावना अगर हमारे पास नहीं तो बाबा साहब जो चाहते कि हमारी शिक्षा के माध्यम से हम अपने कम्युनिटी जिस कम्युनिटी की हम पैदाइश है उसको फ्री करने में मजबूत करने में और उसको डिग्निफाइड रिस्पेक्टफुल लाइफ देने में अगर हम सफल नहीं होते तो शिक्षा किस काम की। एंड दैट्स अ हाफ पार्ट कैप्चर द पॉलिटिकल पावर मास्टर की ये एक कोटेशन है। ये बताने की जरूरत नहीं बहुत बार आप सुनते हैं ये समझाने की भी जरूरत नहीं है। पॉलिटिकल पावर में इतनी ताकत है कि आप रास्ते से लेफ्ट साइड के चले या राइट साइड से चले वो पावर तय करती है आप नहीं तय करते वो पावर है पुलिस की पावर है वो पावर तय करती है। जो जाधव साहब ने एग्जाम्पल दिया मक्का कितने रुपए से बेचेगा और कितने रुपए से खरीदेगा तय कौन करता है पावर स्ट्रक्चर तय करता है। और इसीलिए हम टुकड़ों टुकड़ों में अगर हर इसको बांट के बोलेंगे कि मेरे को पेंट खरीदना है ये मेरे को शर्ट खरीदना है मेरे को ये टाई खरीदना है मेरे को ये शूज खरीदना है तो सब बोलो ना मुझे एक साथ सबको खरीदना है वो इसमें आता है वो इसमें आता है। आप कहोगे हमारे बच्चों को एडमिशन नहीं मिलता मिलेगा कैसे वाइस चांसलर कौन बैठता है यूनिवर्सिटी किसके हाथ में तो यूनिवर्सिटी ले लेना अपने हाथ में दैट्स ओनली सोल्यूशन। तो ये सब इसमें आता है और ये आखिरी सेंटेंस है आई वॉन्ट टू सी द पीएम अमंगस्ट यू बाबा साहब का
जिसको 75 इयर्स पूरे हो गए, हम इसको भी भूल लेंगे क्या? ये हमारी दिक्कत है, हम कि पूरे बाबा साहब को स्वीकार करने में थोड़े प्रॉब्लमेटिक लोग हैं। हम क्या कहते हैं, बाबा साहब को अपने कन्वीनियंट के हिसाब से लेते हैं, कन्विक्शन के हिसाब से नहीं। वी सिलेक्ट आवर मॉडल्स एज पर आवर कन्वीनियंस, नॉट द कन्विक्शन। और ये एक बड़ा प्रॉब्लम है, और इसलिए मैंने आपको क्ल्यू दिया। पहला जो स्लाइड था जिसमें मैंने कुछ सवाल उठाए थे, उन सवालों के जवाब मैंने बाबा साहब के माध्यम से आपके सामने रखने की कोशिश की। अब जब इसके आगे हम चलेंगे तो फिर बाबा साहब का तो लास्ट मैसेज वही तो ज्यादा कन्विंसिंग है ना आपको, यह सबसे बड़ा कन्विंसिंग आंसर है आपको कि मैं कोई भी हूं अपने जिंदगी में, चाहे स्टूडेंट हूं, प्रोफेशनल हूं और कोई हूं, तो यह तो सबसे बड़ा है ना। जो बाबा साहब को मानता है इसको बस बात को ऐसा सुनना चाहिए जो बाबा साहब के लास्ट वर्डिंग है कि मैंने बड़े मुश्किल से यहां तक पहुंचे, आपसे नहीं जाते छोड़ दो, लेकिन पीछे ना चले जाए किसी भी हालत। मराठी भाषे अजी आपका नाम आयते ना, माधा हरत इथून पुढे नाही नेता आला तरी हरकत नाही, पण तो तिथेच ठेवा, कोणत्याही परिस्थितीत तो मागे जाता कामा। आज आपण 2014 सालात आहोत, विचार करूया ना आपण कुठे आहोत 2014। ऑल दो वी हॅव सो मेनी इवन एनआरआयज ऑर द फॉरेन अंबेडकराइट्स एज्युकेटेड यूथ्स, वेर वी आर yourself try to give an answer, because if I give an answer it will be a subjective opinion, it will be my individual opinion. You ask yourself where we are in 2014 according to this last message of Baba Sahib. Lekin isme Baba Sahib ki kuch baatein dhyan mein rakhiye, bahut kasht utate hoke dukh jhelte hue main yahan tak aaya hu, this is very important. With facing so many difficulties, problems, endless troubles, all my life, पूरा जिंदगी, अगर पूरा जिंदगी यहां तक पहुंचे है तो जो चलाने वाले हैं उनके इस बात में काम करना, योगदान देना, यह हॉबी नहीं होनी चाहिए, यह मजाक नहीं होना चाहिए, यह टाइम पास नहीं होनी चाहिए, यह आपका जिंदगी का मिशन होना चाहिए। यह अगर मिशन नहीं हुआ, ये मेरी हॉबी बनी, हॉबी तो मालूम है आपके, जैसे हर जमाने में हर आदमी पोएट होता है, कविता लिखता है ना, आप भी लिखे होंगे कभी कभी किसी समय, कोई बात नहीं, उसमें कोई बुराई नहीं। कोई को लगेगा कि नहीं सैटरडे संडे मुझे और कोई काम नहीं होता, मटन खाने के बाद घर में नींद आती है तो शाम को चले जाते हैं, ये रवैया नहीं होता चाहिए। दिस टाइप ऑफ रवैया, उसके मॉडल भी बहुत है, मैं समय के कारण नहीं दे रहा हूं, ऐसे भी मॉडल बहुत है, और इसलिए तो बाबा साहब ने हमेशा फर्क किया है आई और दाई, फर्क किया ना बाबा साहब ने, जरूरत आई की है दाई की नहीं, इसे ये ध्यान में रखना चाहिए। और बाबा साहब आगे भी कहते हैं कि बहुत सारे हर्डल्स आएंगे भविष्य में, भविष्य में बहुत सारे हर्डल्स आएंगे, क्योंकि हर्डल्स आना यह कोई नई बात नहीं है, किसी भी ह्यूमन सोसाइटी में हर्डल आना यह कंटिन्यूअस प्रोसेस है, इसको एक्सेप्ट करना चाहिए। इसको मत समझे कि हमारी जिंदगी एब्सोल्युटली ऐसा हाईवे मिलेगा उससे हम दौड़ के चले जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, नॉट पॉसिबल। 10 मिनट अगर हो सकते हैं हम आराम से चले जाए तो 11वें मिनट में कोई हर्डल आ सकता है, स्पीड ब्रेकर आ सकता है। और इसीलिए बाबा साहब का यह जो मैसेज है, अब जब बाबा साहब का ये मैसेज हम आप अपने आप को थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे, और तो फिर उसने, मैं आपको 2-3 उदाहरण दे रहा मैं आपको 2-3 उदाहरण दे रहा क्योंकि तो आप, मैंने कहा कि आप अनकन्वेंशनल ऑडियंस, और मैं आपके सामने कुछ उदाहरण रखा हूं। एक उदाहरण है, 28 साल का लड़का है, बीटेक है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है, फ्रॉम IIT, परसुइंग PhD एट यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड, वॉलेंटियर इन यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका फॉर आप एज टेक्निकल सपोर्ट, फंड मोबिलाइजर, लॉजिस्टिक सपोर्ट, पॉलिसी मेकिंग। आप मुझे अपने में एक आदमी बताओ ऐसा कोई है, बताओ मुझे, यू कैन रेक्टिफाई मी, यू कैन करेक्ट मी, नो प्रॉब्लम।
या 23 साल का पीएचडी कर रहा है मैरीलैंड यूनिवर्सिटी में, वो सब करने के बावजूद यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में ये नई नई जो पार्टी बने उसके लिए वॉलंटियरिंग कर रहा है। एक मॉडल नहीं है, दूसरा ले लो, ये 27 साल की अगेन ये लड़का ग्रेजुएट कोलंबिया पॉलिसी एनालिस्ट इन कैनेडियन गवर्नमेंट ऑन ए सबेटिकल लीव इंडिया में काम कर रहा है, दूसरे पॉलिटिकल पार्टी के लिए काम कर रहा है, लीव लेके आया है। तीसरा उदाहरण ले लो, ये लड़की है 24 साल की फ्रॉम लंडन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स ग्रेजुएट वर्क्स फॉर बीजेपी। चौथा है ये लड़का है 30 साल का एमबीए फाइनेंस प्रोफेशनल वर्क्स फॉर कांग्रेस रन इंडिपेंडेंट सोशल मीडिया ग्रुप। मुझे अपना एक बंदा बताओ, एक बंदा बताओ, इनकी तनख्वाह क्या होगी? ये भी प्रोफेशनल लोग हैं, ये तो एक तो कैनेडियन गवर्नमेंट में पॉलिसी मेकिंग प्रोसेस में पॉलिसी एनालिस्ट है। अब ये जब चार मॉडल मैंने आपके सामने रखे हैं, जरूर नहीं कि हमारे में हो, हमारी प्रोग्रेस का क्राइटेरिया क्या होना चाहिए? कल तक हम यहां नहीं थे इसलिए आज यहां पहुंचे, ये क्राइटेरिया। इसमें सुख होना चाहिए, समाधान होना चाहिए, कल हम तक नहीं थे इसलिए मैं यहां तक आया। लेकिन क्राइटेरिया एक दूसरा है, जो कल तक यहां था वो कितना आगे बढ़ा, वो अगर यहां से आगे बढ़ा है तो उसके पीछे रहने का मेरा फासला वही है। यू अंडरस्टूड द पॉइंट? मुझे खुशी है कि मैं यहां तक तो पहुंचा हूं, होने भी चाहिए, लेकिन मैं जब कंपैरेटिव देखता हूं, असेसमेंट कंपैरेटिव लेवल पे भी होनी चाहिए, इंडिविजुअल लेवल पे नहीं। अपने आप पे सीमित कोई असेसमेंट करेगा तो सेल्फ सेटिस्फेक्शन लेवल तक पहुंचोगे। कंपैरेटिव लेवल पे असेसमेंट करोगे तो ये कंपैरेटिव पिक्चर मैं आपके सामने रख रहा हूं। ये जब आपके सामने रख रहा हूं तो मुझे आप एक बताओ, ठीक है मैं ये नहीं कह रहा हूं पॉलिटिक्स का मतलब ए पार्टी बी पार्टी सी पार्टी कोई भी हो, अपना एक आदमी मुझे बता दो जो इसमें बैठता है। अब ये सवाल टेढ़ा है, बहुत बड़ा मुश्किल वाला है। अब कुछ लोग कहते हुए कि नहीं हम यहां से वो कर रहे वो कर रहे, मैं आपको प्रैक्टिकल उदाहरण, इनका सारा बायोडेटा मेरे पास है, पूरा डिटेल है, इनके नाम भी कौन है क्या है कहां से आए। अब आप कहेंगे इनके बाप दादा ये थे वो थे वो रिच लोग हैं इसलिए आए होंगे। अब बहाने तो ढूंढने तो कितने ढूंढोगे, उसकी तो कोई लिमिट भी नहीं ना। आप कहोगे वो काला इसलिए आया मैं गोरा इसलिए नहीं आ सकता, बहाने तो ढूंढने के बहुत सारे मिल जाएंगे ना। आंदोलन में देखो सबसे कमजोर जो आदमी होता है उसका कभी कभी सबसे ज्यादा योगदान होता है, क्योंकि उसके पास खोने के लिए बहुत कुछ होता नहीं, बहुत कुछ होता नहीं, इसलिए कोई उसको चिंता नहीं होती। जिसके पास होता है उसकी जिंदगी संभालने में लगी रहती है, उसको बचा के रखो, उसको बचाते रहो, उसको दाव पे नहीं लगाऊंगा मैं। दाव पे लगाऊंगा तो बात में क्या, कैलकुलेटेड आदमी हूं मैं, कैलकुलेटेड आदमी हूं। और ये अगर विचारधारा हमारे में रही तो ये पाच ही नहीं, मैं आपको कल एक बता रहा हूं और एक उदाहरण बता सकता हूं। अभी अभी एक बहुत बड़ा साइंटिस्ट यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में काम करके उसने रेसिग्नेशन करके जॉब छोड़ के इंडिया में वो एक पार्टी से चुनाव लड़ रहा है। हमारे से आदमी कोई होगा क्या, होगा बताओ? आप कहेंगे नहीं राजनीति हमारी गंदी है, अब दोष देंगे सही लोग वहां नहीं होंगे तो राजनीति तो गंदी होगी ना। अब सारे लोग कहेंगे मैं एयर कंडीशन कैबिन में बैठ के अपनी पढ़ाई लिखाई करूंगा तो वहां जाएगा कौन, जिसको पढ़ाई लिखाई नहीं आती वही जाएगा ना। अब जाएगा कौन वहां, क्योंकि आपने अपना रिजर्वेशन कर लिया, आपने अपना रिजर्वेशन कर लिया, मैं यूनिवर्सिटी जाऊंगा मैं वकालत करूंगा मैं इंजीनियरिंग जाऊंगा मैं आईटी फर्म जाऊंगा मैं प्रोफेशनल बनूंगा मैं यूनाइटेड स्टेट जाऊंगा, तो जो बाकी बचा हुआ एरिया उसमें जाएगा कौन?
वही जाएगा ना, जो इस फील्ड में नहीं जाता, जा नहीं सकता, तो उसकी क्वालिटी तो वही होगी, तो उसको क्या दोष दोगे आप? मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं आपको सीधा बता रहा हूं, अपने महाराष्ट्र में एक बिल्कुल अनपढ़ पॉलिटिशियन है, मैं नाम तो नहीं ले रहा हूं, आप हंसते क्यों? तो उसके पास हमारे एक दिन प्रोफेसर गए, जादव साहब गए, और जादव साहब उसको समझाने में लगे, तेरे को ये नहीं आता, वो नहीं आता, ये नहीं आता, तेरे को बोलना नहीं आता, भाषण नहीं आता, ये नहीं आता, उसने सब सुन लिया, बोले तेरे को आता है ना, तू जाना पार्लियामेंट। अब जादव पार्लियामेंट नहीं जाता, जादव पार्लियामेंट नहीं जाता, पार्लियामेंट में जादव नहीं जाता, जिसको समझते है पार्लियामेंट में क्या करना है वो जाता है, जिसको समझता है कि क्या करना है। इसीलिए ये जो चार पांच मॉडल, इनकी एज देखो 28, 27, 24, 30, अगर इसकी तुलना करेंगे तो हम लोग कहां खड़े हैं, ये भी आपको मैं एक मिरर दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। ये झटका देने वाली बात है, किसी को पसंद नहीं आएगी, लेकिन ये मिरर है कि वेयर वी आर और कंपेयरिंग टू, अब ये मैंने पिक्चर आपके सामने लार्जर रखा है, ये लार्जर पिक्चर है। When we are in 2014 में हम क्या करें? अदर से देखो, करंट इलेक्शन की बात, हमारे में से कितने पढ़े लिखे लोग, पढ़े लिखे लोग, जरूरी नहीं कि आप पॉलिटिक्स में हो। यादव साहब ने शुरू में कहा कि हमारा अंबेडकर स्कूल ऑफ पॉलिटिकल थॉट या नॉन पॉलिटिकल है, क्योंकि अपने लोगों को पॉलिटिक्स बोले तो डर लगता है, कारण कुछ भी हो सकते हैं। एरिस्टोटल ने भी द पॉलिटिक्स नाम की किताब लिखी, पॉलिटिकल साइंस में बड़ी हिस्टोरिकल माइलस्टोन बुक है, उसमें शुरू में उन्होंने लिखा एवरी मैन इज अ सोशल एनिमल, बाद में उन्होंने चेंज किया एवरी मैन इज अ पॉलिटिकल एनिमल, क्योंकि आपके हरेक जिंदगी के साथ पॉलिटिक्स जुड़ी है। आप ये मत समझो पॉलिटिक्स नहीं जुड़े, आप किसी ऑफिस में काम करते वहां पॉलिटिक्स नहीं होती क्या? इसको प्रमोशन देना, इसको डाउन करना, इसको अप करना नहीं होता क्या? वो पॉलिटिक्स नहीं क्या? वाइस चांसलर की, वो वाइस चांसलर तो नॉन पॉलिटिकल पोस्ट है, लेकिन वाइस चांसलर पॉलिटिक्स के बिना आता ही नहीं, ये तो सबसे बड़ा पॉलिटिक्स है। तो ये दुनिया में मत रहिए कि ऐसा है, ऐसा कुछ नहीं, इसलिए मैंने 2014 का उदाहरण दिया। ये दो तीन मॉडल मैंने आपके सामने लगाया, देखो, इनोवेटिंग कैंपेनर्स, फंडरेजर्स, एनालिस्ट, पॉलिसी फॉर्मुलेशन, यूजर्स ऑफ सोशल मीडिया, ग्रासरूट कनेक्टर्स, मोबिलाइजिंग यंग वोटर्स। मुझे बताओ, आप कहेंगे बाबा साहब के हमारे कितने एमपी आए, कितने एमएलबी आए, एक ये भी एक फील्ड है ना, कितने लोग लगे हमारे। अब आप ये पूछेंगे फिर, सर ये हमारी प्रायोरिटी नहीं है, ये हमारी प्रायोरिटी नहीं है, तो मैंने कहा ना आपकी ये प्रायोरिटी नहीं है, यही तो अंबेडकर का आंदोलन है, यही तो समझो प्रायोरिटी क्या है। और हम गांधी और अंबेडकर का हमेशा उदाहरण देते, गांधी कहता है कि जब भी आग लगती है तुरंत पानी का वो जो फवारा है लेके वहां दौड़ना चाहिए और किसी भी कीमत पे आग को बुझाना चाहिए, ये गांधी कहता है। अंबेडकर ये कहता है किसी भी हालत में आग ही नहीं लगनी चाहिए, ये बुनियादी फर्क हम नहीं समझते कभी भी, और इसीलिए अंबेडकर आंदोलन एक ट्रांसफॉर्मेटिव मूवमेंट है, ये ट्रांसफॉर्मेटिव मूवमेंट है, और ट्रांसफॉर्मेटिव मूवमेंट एंड सर्विस मूवमेंट देर आर फंडामेंटल डिफरेंसेस। इसलिए मैंने एक वीडियो दिया था साथियों को, लेकिन उनका टाइम मैनेजमेंट कुछ गलत हो गया शुरू में, जिसमें टाइम मैनेजमेंट ये सर्विस के बारे में मैं आपके बारे में समझा रहा था, वो एक वीडियो इनके पास कि अंबेडकर आंदोलन मूवमेंट ये ट्रांसफॉर्मेटिव मॉडल है, ये सर्विस मॉडल नहीं है। सर्विस मॉडल उसमें होता है जिसमें व्यवस्था परिवर्तन की बात नहीं होती, जैसी व्यवस्था है उसमें सर्व करो, सर्विस दे दो, दैट्स सर्विस मॉडल। और इसीलिए मैंने कहा कि ये सारे लंबी पूरा पिक्चर जब हमारे सामने आएगा तो हमारे आईटी, हमारे आईआईटी, हमारे टेक्नोक्रेट्स, हमारे इंजीनियर, हमारे प्रोफेशनल आज इस
कि इसमें कितना बड़ा योगदान दे रहे हैं, ये भी एक सोचने वाला सवाल आपके सामने है। अब जब ये सारी बेसिक बातें मैंने आपके सामने रखी है, तो फिर एक रिजोल्यूशन के तौर पे मैं आप सारे लोगों को फिर आपको लेके जा रहा हूं कि देखो, व्हेन दिस इज आवर पिक्चर इन 2014, व्हाई नॉट रिवाइव, रिट्रोस्पेक्ट, रीडिसाइड, रीडेडिकेट अवर सेल्स फॉर द कॉजेस एक्सपोज्ड बाय अवर लिबरेटर्स। मैंने एक लिबरेटर नहीं कहा, लिबरेटर्स, हमारे पहले जिस समाज में हम पैदा हुए, चाहे दलित हो, चाहे आदिवासी हो, चाहे पिछड़ा हो, चाहे माइनॉरिटी हो, चाहे कोई और कोई ऑप्रेस कम्युनिटी हो, जिस कम्युनिटी से हम बिलोंग करते हैं, उस कम्युनिटी के अगर हम पैदाइश है, अपने आप को मानते हैं, सोशल यूटिलिटी प्रोडक्ट मानते हैं, तो हमारा क्या डेडिकेशन होना चाहिए? हमारा ये होना चाहिए कि द कॉजेस फॉर विच दे स्ट्रगल, दे फॉट, दे डेडिकेटेड देयर लाइफ, क्या हमारा फर्ज नहीं बनता वो करें? क्या हमारा फर्ज बनता है? बाबा साहब तुम्हें फार मोटे होता माजे चले का ही झेपना मैं अगरबत्ती गया माफ कर, मैं फार छोटा मानूस है, माजा में काय मना असं म्हटलं ते बाबासाहेब किंवा की रामजी सबका हंटर घेऊन आले पाहिजे। द कॉजेस एक्सपाउंडेड फॉट, ये व्हाय नॉट बिकम द पिलर्स, द सिमेंटिंग फोर्स ऑफ सच मास लिबरेशन मूवमेंट, मास लिबरेशन, इंडिविजुअल लिबरेशन नहीं, क्यों हम पिलर नहीं बन सकते? अपने निजी जिंदगी में तो हम बनेंगे, उतनी लायकियत हमने हासिल की है, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई प्रोफेसर है, कोई और एक्सपर्ट है, आप निजी जिंदगी में तो खड़े होंगे, कौन बड़ी बात है? लेकिन जिस बड़े आंदोलन के प्रति आप अपनी कनेक्टिविटी मानते हो, जिम्मेदारी मानते हो, क्या आप उसके पिलर बनने लायक हो, बनना चाहते हो? अगर पिलर नहीं तो कम से कम सीमेंटिंग फोर्स तो बनना चाहते हो। सीमेंटिंग फोर्स मतलब जो बाजू से आपको सपोर्टिंग बेस देता है, क्या वो बन सकते हो? क्या बनना चाहोगे? और उसके साथ देन व्हाई नॉट प्ले एन इफेक्टिव रोल विदाउट बीइंग एक्टिव इन अ पॉलिटिक्स एज अ साइलेंट फोर्स ऑफ रिवॉल्यूशनरीज। मैं यहां आपके सारे रिजर्वेशन को ध्यान में रख रहा हूं, विदाउट बीइंग एक्टिव इन अ पॉलिटिक्स, कि चलो आप बाबू है, सिविल सर्विस कंडक्ट रूल है, तो नहीं हो सकते एक्टिव इन पॉलिटिक्स, सबको आता ही नहीं, ऐसा नहीं, वो हो सकता है, वो भी एक लिमिटेशन हो। पॉलिटिक्स के उतने खतरे ही ज्यादा होते हैं, रिस्क ज्यादा होती है, लायबिलिटी ज्यादा होती है। अभी मैं कभी इंडिविजुअल बात कभी जिंदगी में नहीं कही है, लेकिन ये दिनेश मेरे साथ है इधर, गुजरात में हम टिकट बांट रहे थे चुनाव में, और एक आदमी को टिकट नहीं मिला था तो वो सीधा पिस्तौल लेके आया, दिनेश है इधर की, और वो पिस्तौल लेके आया था कि मुझे टिकट क्यों नहीं मिल पाया। पॉलिटिक्स में ये खतरे तो आपको उठाने पड़े, ये है खतरीला फील्ड है, लेकिन पावर फील्ड तो आसान होता ही है, इस बात को भी स्वीकारना चाहिए। जहां सबसे बड़ी पावर है वहां स्टेक होल्डर भी ज्यादा होते हैं, स्टेक होल्डर के रास्ते भी उतने खतरनाक हो सकते हैं। तो आप कहेंगे नहीं नहीं नहीं, मुझे तो आराम से कोई चेयर पे लेके बिठा देगा तो मैं बैठूंगा, लेकिन यह सारा मामला ठीक है सबसे नहीं आएगा, लेकिन विदाउट बीइंग एक्टिव इन अ पॉलिटिक्स। अब विवेक जी कहा पॉलिटिक्स में एक्टिव है, बता है विवेक जी पॉलिटिक्स में एक्टिव? जादव का पॉलिटिक्स में एक्टिव है क्या? लेकिन वो चार पांच लोग चुटके लाए विदाउट पॉलिटिक्स सही है, विदाउट पॉलिटिक्स छूट क्या है क्या? जैसे हमारे साथी जो है अपने ये हाथमोड़ी और हमारे दूसरा साथी है, वो मलेशिया में अंबेडकर कन्वेंशन किया तो वहां के लाखों रुपए वहां के सरकार ने दिए, तो विदाउट पॉलिटिक्स वो पैसे आते क्या? मतलब कोई ना कोई होगा ना, बुक होगा ना। तो जरूरत है कि हम सारे लोगों ने पॉलिटिक्स, हम क्या पॉलिटिक्स को समझते क्या है?
पॉलिटिक्स मतलब ये चुनाव लड़ना, ये लड़ना, वो लड़ना, मैं कभी चुनाव लड़ा है? पॉलिटिक्स में होना देखो लोकमान्य टिलक और अंबेडकर इनकी तुलना करी है, दोनों बाय देयर स्टेचर वो कभी पॉलिटिशियन थे। बाबा साहब की डिग्रियां देखेंगे तो कौन कहेगा वो पॉलिटिशियन आदमी है, क्योंकि पॉलिटिशियन आदमी के पास इतनी डिग्रियां थोड़ी होती है। अच्छा सिर्फ डिग्रियां छोड़े उनकी राइटिंग देखिए, किताबें देखिए, सिर्फ पॉलिटिशियन आदमी लिख सकता है इतना? प्रॉब्लम ऑफ द रूपी पढ़ने का प्रॉब्लम ही है ना अपना। उन्होंने लिखा कैसा मालूम नहीं, आपको समझने का प्रॉब्लम। अब ये कोई पॉलिटिशियन लिखेगा? हु आर द शूद्रास, हु आर द अनटचेबल, व्हाई दे बिकम, ये कोई एंथ्रोपोलॉजी है पूरी? हम पॉलिटिक्स को बहुत एक चीप सस्ते रास्ते से समझते हैं, जो हमें दिखता है, जो रास्ते पे दिखता है ना वो पॉलिटिक्स को। देखो पॉलिटिक्स इज अ पावर गेम, ये पावर गेम है, और हमारे सारे समस्या का फिर वही चला जाता है पावर। जैसे अपने यूनिवर्सिटी में हमारे बहुत से प्रोफेसर है, बहुत बार बेचारे चले जाते हैं वो वाइस चांसलर के इंटरव्यू के लिए, कभी बनते ही नहीं, बनेंगे कैसे, कोई है ही नहीं पीछे, अब पीछे कोई नहीं है तो बनेगा कैसे, और जिसका लेक्चरर का पता नहीं, पीएचडी का पता नहीं, वो भी वाइस चांसलर, लेकिन उसके पीछे कोई ना कोई है। इसीलिए मैंने कहा कि पॉलिटिक्स मतलब ये समझो कि यही पॉलिटिक्स है। आरएसएस वाले क्या सारे पॉलिटिशियन है क्या, बताओ मुझे बताओ, ये मुंडे ये महाजन मर गया, वो जब तक बीजेपी में नहीं आए तब तक वो नहीं थे क्या? थे। आज देखो उनका धीरे धीरे एक एक आदमी बाहर आता है, इसका मतलब क्या वो पॉलिटिशियन नहीं थे? थे, लेकिन एक रोल अलग है, रिस्पॉन्सिबिलिटी अलग है, उनका रोल अलग है। और इसीलिए हम हमेशा कहते हैं कि यू कैन बी मोर इफेक्टिव विदाउट बीइंग एक्टिव इन अ पॉलिटिक्स, यू कैन बी मोर इफेक्टिव विदाउट बीइंग एक्टिव इन अ पॉलिटिक्स। हमारे पढ़े लिखे लोग जरूर नहीं कि फॉर्मल लेवल पे पॉलिटिक्स में आ जाए, उसके लिए तो मास है, अपने पास मास की कोई कमी नहीं, उसके लिए तो मास है, लेकिन यू कैन बी अ पार्ट ऑफ द होल प्रोसेस। हम पॉलिटिक्स का क्षेत्र सोचने वाला इलाका ही नहीं मानते, थिंकिंग वाला इलाका नहीं मानते। तो अगर आपने ज्यादा पढ़ाई लिखाई की है तो आप ज्यादा थिंकिंग करोगे ना, तो आपका डिपार्टमेंट नहीं है कहीं, आप बेस्ट एग्जीक्यूटर है, प्लानर है, क्यों आपका कोई डिपार्टमेंट नहीं बनता? बनता है। लेकिन शुरू से हमने कहा ना कि हम लोगों को ये सिखाया पॉलिटिक्स बहुत गंदी बात है, गंदी बात है। जिन्होंने हमको सिखाया सारे सारे साले पॉलिटिक्स है, जिन्होंने हमको कहा पॉलिटिक्स बहुत गंदा है, वो सारे पॉलिटिक्स में, सारे पावर सेंटर में। उन्होंने इसलिए बताया कि आप वहां चले ना जाए, मैं वहां ना चला जाओ, उनके पोजिशन को खतरा ना करें, इस धारणा को हमें बदलना पड़ेगा। और साइलेंट फोर्स ऑफ रिवॉल्यूशनरी, हमें साइलेंट रिवॉल्यूशनरी करके काम करना नहीं आता, ये भी एक प्रॉब्लम है। हमारा काम इतना होगा बम्बार्डिंग इतना होगा। मुझे आज भी बहुत से हमारे साथी साहब आम गाँव मधे शाळा नव्हती बरे, शाळा खोलली गेल्या वर्षी, चांगला आहे। भारतामध्ये किती खेडी आहे? साडेसहा लाख। तर साडेसहा लाखामधलं तुझ्या गावात शाळा आहे, पुढचे 5,99,999 काय असेल ते त्याच, माझ्या गावात शाळा आहे। समाधानालाही काही मर्यादा असते ना, म्हणून ते बाबासाहेब म्हणाले स्वप्न बघायचं तर आमच्या बाईने स्वप्न बघावं आपलं कॉर्पोरेशन जिल्ह्यावर म्हणजे चपरास। आमच्यामध्ये ते प्रतिबिंबित होत आहे आमच्यातला एज्युकेटेड क्लास। नाही नाही साहेब, फार मोठं काम केलं। काय काम केलं? 6 डिसेंबरला गेलो होतो,
तंबूच लावला होता म्हणे. काय सगळ्यांना फुकर जेवायला लागते. जणू का ह्याचं जेवण करण्यासाठी सगळेच आयुष्य बदला आले. और इसमें मेरे को कितनी बड़ी महानता लगती है. फिर उसका उद्घाटन करने के लिए मैं विवेक कुमार को बुलाऊंगा. उद्घाटन जीवन देने का उद्घाटन. कितनी लेवल तक हम पहुंच गए. कौन से लेवल पे पहुंच गए. सात्विक समाधानाच्या मर्यादेला सुद्धा पातळी असते. त्या सात्विक समाधानाच्या मर्यादेच्या पातळीपर्यंत सुद्धा आम्ही फारच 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 डिग्रेड करत आलो. आणि म्हणून हे सगळं बेसिक आम्हाला माहीत झाल्यानंतर आम्हाला ओव्हरऑल आमचा थोडा बहुत संघर्षाच्या इतिहासाचं भान असलं पाहिजे. थोडा बहुत संघर्षाचं भान असलं पाहिजे. तसे आप सारे पढे लिखे लोग थोडा बहुत तो जानते हैं. इसलिए मैं ज्यादा समय इस पर नहीं लगाऊंगा. लेकिन एक देखो, देर आर नियर अबाउट 200 सोशल रिबेल्स रिफॉर्मर्स गुरुज जिन्होंने हमारे लिए आंदोलन किया. किसी ने काम किया. मूवमेंट चलाई है. और ऐसे जो भी है जिन्होंने रिवॉल्ट किए. प्रोमिनेंट रिवॉल्ट तो ये है जिसको ज्यादा प्रोमिनेंट मानते ही है. लेकिन जो अता पता है इतिहास की किताबों में जो हमें मिलते हैं. जैसे मैं आपको उदाहरण के तौर पर दे दूं. एक उदाहरण हमें नहीं मालूम. जगन्नाथ पुरी में एक टेम्पल है. वो जगन्नाथ का टेम्पल है ना. लेकिन उस टेम्पल को मुक्त करने के लिए भीमा भोई नाम के आदमी ने आंदोलन किया था. भीमा भोई. और उसका यह कहना था कि ये जगन्नाथ बिगन्नाथ कुछ नहीं है, भगवान बुद्ध का टेम्पल है. उसने वो बड़ा आंदोलन किया. जिस तरह से हमने बुद्धिज्म को अपनाया. ओडिशा में महिमा धर्म की स्थापना हुई. वहां के लोगों ने महिमा धर्म को अपनाया. आप छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश में चले जाए तो सतनामी लोग हैं. जय सतनाम का नारा लगाते हैं. उन्होंने भी ब्राह्मणों के खिलाफ विद्रोह किया. व्यवस्था के खिलाफ विद्रोह किया. अपनी एक अलग कल्चरल पहचान बनाई. देखो कल्चरल भी एंटिटी एक अलग अलग लेवल पे अलग अलग होती है. महात्मा फुले का उदाहरण दे दे तो महात्मा फुले कोई बुद्धिज्म का रास्ता नहीं बताते आपको. इसका मतलब महात्मा फुले कोई कम है या अपूर्ण है ये बात नहीं. हर समय पे जो अवेलेबल मॉडल्स आते हैं उसके आधार पर बताते हैं. तो महात्मा फुले का तो आंदोलन लॉजिकल एंड कहां होता है. सत्यशोधक मूवमेंट में होता है. बाबा साहब का अंबेडकर का आंदोलन एंड कहां होता है. तो बुद्धिज्म के कल्चरल रेवोल्यूशन में होता है. इसलिए अलग अलग है. श्रीनारायण गुरु का अलग है. पेरियार का अलग है. बाबा साहब का अलग है. हर एक का अलग अलग. ये जो आंदोलन है वो बड़े पैमाने पे देश पे चले. इतने चले मैंने कहा कि लगभग 200 के पास. अब ये 200 में ये 6 भी मैं आपको पूरा डिटेल समझाऊंगा तो आज की टाइम मैनेजमेंट आपकी तो पूरी कोलैप्स है. उसमें तो ये बैठता नहीं. लेकिन फिर भी आपके सामने ये नजर उठाने के लिए मैं कुछ बातें आपको समझा रहा हूं. ये 6 आंदोलन को समझने के लिए हमें बेसिक फिर बात एक समझनी पड़ेगी. आप देखो अब अपने आप को सवाल पूछो. खुद को आपको पूछो. ये बाबा साहब का भाषण है 24 सितंबर 1944. ये मद्रास शेड्यूल कास्ट फेडरेशन की मीटिंग थी. पेरियार ईवी राम स्वामी उस मीटिंग के अध्यक्ष थे. यंग शिवराज तब चेन्नई के. तब चेन्नई नहीं थी मद्रास. तब मद्रास के मेयर थे. बाबा साहब का यह भाषण है. पढ़ो भाषण. व्हाट इज अवर अल्टीमेट गोल. अल्टीमेट गोल. तो आप छोटे मोटे सब पकड़ो इसको. व्हाट इज अवर अल्टीमेट गोल. अवर अल्टीमेट गोल नीड्स टू बी वेल अंडरस्टूड बाय यू. टू बिकम द गवर्निंग क्लास ऑफ दिस कंट्री इज अवर अल्टीमेट गोल. गवर्निंग क्लास. आप सिर्फ कहोगे प्रोफेसर बनना है डॉक्टर बनना है तो बनो. लेकिन वो प्रोफेसर गवर्निंग क्लास बनता है कि नहीं वो सवाल है. वो अगर सिर्फ प्रोफेसर ही रहेगा तो ये गवर्निंग क्लास का मामले का गोल. कॉन्स्टेंटली यू मस्ट कीप दिस गोल इन योर माइंड. हमारे पास घर नहीं थे लोगों के पास. तब भी बाबा साहब कहते गो एंड राइट दिस गोल ऑन द वॉल्स ऑफ योर हाउस सो दैट एवरी डे यू विल रिमेंबर इट. भूलना नहीं चाहिए किसी भी हालत में. आगे कहते हैं अवर स्ट्रगल इज नॉट फॉर द पेटी गेम्स
Our struggle is not for few governmental jobs and concessions. Our goal is to become the governing class to rule this country. Rule this country. अब जब बाबा साहब ने हमें इतना क्लियरली डिफाइन करके दिया तो हमें अपने अकल की तो जरूरत नहीं ना है क्या? अब बाबा साहब से ज्यादा अगर किसी के पास है तो मैं मानता हूं है, लेकिन जहां तक मेरा मानना है कि व्हेन बाबा साहब हैज क्लियरली वेल डिफाइन कि मेरा ये संघर्ष, मेरा आंदोलन, मेरी मूवमेंट किस लिए है, तो साफ बताते ना, to become the governing class, to become the governing class to rule this country. Up to rule this country, तो बाकी सब आएगा ना, फिर शिक्षा आएगा, फिर आंदोलन आएगा, फिर यूनिवर्सिटी आएगी, सब कुछ उसमें आ जाएगा ना. अब इतना क्लियरली गोल हमारे पास होने के बावजूद वो चक्रधर स्वामी की कथा, अंधे लोगों की, एक एक पार्ट पकड़ के हाथी का, यही बाबा साहब, यही बाबा साहब. क्यों भाई? चलो बिचारे हमारे अनपढ़ लोग है, इस बात को मिस्टेक करे हम समझे. पढ़े लिखे लोग क्यों मिस्टेक करें? पढ़े लिखे लोग क्यों मिस्टेक करें? और अगर पढ़े लिखे लोग मिस्टेक करते हैं तो क्या ये बाबा साहब को समझ पा रहे हैं? क्या इस बड़े मकसद को, छोटे छोटे मकसद को समझ पा रहे हैं? लेकिन छोटे छोटे मकसद में इतने उलझे हैं कि वो बेचारे बड़े मकसद तक नहीं पहुंच पाए. देखो हर कोई आदमी भी नहीं पहुंच पाएगा, लेकिन अंडरस्टैंडिंग तो आइडियोलॉजिकल लेवल पे, थियोरेटिकल लेवल पे हर कोई आदमी नहीं जाएगा, लेकिन एटलीस्ट आइडियोलॉजिकली, थियोरेटिकली आपको ये बात तो समझनी चाहिए ना. और इसीलिए जब सारे मूवमेंट को हम समझने की कोशिश करते हैं तो हमारी मूवमेंट किस लिए है, क्या उसका अंतिम मकसद है, अगर वही पता नहीं चलेगा तो फिर मूवमेंट में थोड़ी गड़बड़ होती है. और इसलिए बाबा साहब के इसमें यही मराठी कोटेशन है फिर बाबा साहब का कि हमें इस देश की शासन करती जमात बनना चाहिए. अब क्यों बनना चाहिए, यह सवाल है ना, क्यों बनना चाहिए भाई, क्यों हमें रूलिंग क्लास बनना चाहिए, क्यों हमें रूलिंग क्लास बनना चाहिए? मैं आपको सीधा और सटीक उदाहरण दे रहा हूं. मैं रोज उद्धम सरगम रक्षा में करता हूं. मैं चाहता हूं कि सारी दुनिया उद्धम सरगम रक्षा में करे लगे, लेकिन मैं उद्धम सरगम रक्षा में करता हूं तो मेरे चारों तरफ की मंदिरों की घंटियां इतनी जोर से बजती है कि मेरा उद्धम सरगम किसी को सुनाई नहीं देता. कौन पूछेगा मेरे उद्धम सरगम अच्छा? उस वक्त मुझे वो ताकत चाहिए कि चारों मंदिरों की घंटियां बंद करने की ताकत मेरे पास. जब वो घंटियां बंद करूंगा तब मेरा सुनाई देगा ना. अब वो ताकत कहां से आएगी, कहां से आई? बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, नाम बड़ा, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, बनारस काशी, और काशी मतलब तुम्हाला पुढची काशीतलं काय सांगायची बनारस विद्यापीठांच्या हिंदू विश्वविद्यालयाच्या समोरच रविदासांचा जन्म झाला. चमरोटी नावाचं ठिकाण आहे, हे आपले विवेक कुमार सगळं डिटेल सांगू शकते. पण देखो तिथे रविदासाचं मोठं मंदिर व्हावं असं आपल्या सगळ्या लोकांना वाटायचं की रविदास कबाडा मंदिर बनना चाहिए, बनना चाहिए, बनना चाहिए. लेकिन बनना कहा? यूनिवर्सिटी के सामने. अब यूनिवर्सिटी के सामने कौन बना देगा? हिंदू बनारस यूनिवर्सिटी आपको बना के देगी? नहीं देगी. जब मायावती मुख्यमंत्री बनी, कांशीराम साहब डंडा लेके खड़े हो गए, वहां मंदिर बन गया, प्रॉब्लम नहीं होगा. अपने आप पावर ये फाइनल ताकत है, बड़ी ताकत है. अब क्यों पावर जरूरत है, फिर बाबा साहब को देखते, बाबा साहब ही समझाते हमें पावर की क्यों जरूरत है. अ
हमारे माँ बाप सब बताते आफ्टर ऑल व्हाट मेक्स वन इंटरेस्ट डोमिनेट ओवर अनदर इज पावर. हमारे इंटरेस्ट इस देश में निगलेक्टेड क्यों है? कुछ जाति समाज के इंटरेस्टेड प्रायोरिटी के लेवल पे क्यों है? कुछ समाज को इंटरेस्ट को ध्यान में रखकर इस देश की नीतियां क्यों बनती है? सारे जवाब मिलते हैं ना, सारे जवाब मिलते कि वो इंटरेस्ट डोमिनेंट ओवर अनदर दैट इज अ डिसाइडेड बाय पावर. दैट बीइंग सो बाबा साहब सेज पावर इज नीडेड टू डिस्ट्रॉय पावर. मैंने कहा ना उद्यम सरिनम गच्छामि सुनना चाहिए तो बंद करो. पावर इज नीडेड टू डिस्ट्रॉय पावर. अगर मेरे पास पावर नहीं और मैं अपने समाज की मुक्ति चाहता हूं, नहीं होगा. पिस्मल पावर एक अलग बात है. आप कहेंगे नहीं नहीं थोड़ा छोटा बहुत वो भीख मंगे की पावर की मैं बात नहीं कर रहा हूं, पिस्मल पावर की बात नहीं कर रहा. बाबा साहब जो पावर की बात कर रहे हैं वही कर रहा. और इसीलिए बाबा साहब फर्दर से पावर इज नीडेड टू डिस्ट्रॉय पावर. देयर मे बी द प्रॉब्लम ऑफ हाउ टू मेक द यूज ऑफ पावर एथिकल बट देयर कैन बी नो क्वेश्चन दैट विदाउट पावर ऑन वन साइड इट इज नॉट पॉसिबल टू डिस्ट्रॉय पावर ऑन द अदर साइड. क्या क्लैरिटी है, समझाने की जरूरत है? अगर यही समझाना पड़ेगा इतना क्लियर होने के बावजूद तो गोव्याला गोव्याला भाषण संपलं ना. भाषण संपलं की आपण कसं जय भीम जय भारत म्हणतो ना, त्याचं गोव्याला एक पद्धत आहे. भाषण संपलं की ते जय भीम जय भारत असं काही म्हणत नाही, देव बरं करो. याच्या पलीकडे काय म्हणणार असं ते म्हणते. आपण त्या कल्पनेमध्ये राहत नाही. इतना क्लैरिटी होने के बावजूद कम से कम जब इनको हम रोल मॉडल मानते हैं, अपना रोल लिबरेशन मॉडल जो भी कुछ है वो यही मॉडल है, तो फिर इसमें क्यों कमी है भाई? कमी नहीं होनी चाहिए ना. और इसलिए पावर क्यों चाहिए तो बाबा साहब ही हमको साफ बताते हैं. अब बाबा साहब के तो जमाने में पुराने होंगे, अब लेटेस्ट जमाने में तो पावर का एक्सप्लेनेशन आपको मिलता है. पावर वो शक्ति है, वो ताकत है जिसमें हमारे सारे सवालों का हल निकालने की कैपेसिटी है. और वो है ही. आपको मैं सीधा बताता हूं, हम हमेशा क्या करते हैं, आंदोलन करते हैं. आंदोलन किस लिए? हमारे बस्ती में पानी आना चाहिए. एक पांच साल तक आंदोलन चलेगा, इलेक्शन आएगा पानी आएगा. नहीं पानी नहीं आएगा, पहले इलेक्शन में नल आएगा. पहले पहले पानी नहीं आता, नल ले दो, आधा काम हो गया, वोट दे दो. वो नल तो लग गया, पानी नहीं आता अगले पांच साल. तब हाँ पानी शुरू कर रहे तब तक नल गायब होता है. दिस इज अ प्रॉब्लम. ये पिस्मल मेथड से यही होता है. आप सारा है ना भाई, एक बार है हम इतना भीख मंगे जैसा इधर उधर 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 का काम करते, ये दे दो वो दे दो वो दे दो. देश का बजट कितने करोड़ का है? देश का बजट कितने करोड़ का होता है? कितने करोड़ का होता है इंडिया का बजट? कितना होता है? हाँ ये प्रॉब्लम है. अब कांशीराम जी सामने है तो हम शुरू शुरू के जमाने में डीएस फोर के जमाने में ये हमारा मुरकुटे गया हो, क्योंकि वो पहले था दिल्ली में. हरियाणा के लोग बैठे थे और सारे लोग बोल रहे थे सर अभी आपकी सरकार आएगी, ये आएगी वो आएगी. आपने सुना बोले कितने मंत्री होते हैं कोई बताएगा? प्रॉब्लम है ना. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का बजट कितना होता है? करोड़ों का तो होता है, अरबों खरबों का होता है. वही हाथ में ले लो ना, वो 10-20 रुपए क्यों मांगते फिर देगा? और 10-20 रुपए मांगते फिरने का ये बाबा साहब के चेले को भी शोभा देता है क्या? और 10-20 मांगते फिरने वाले को अगर शोभा नहीं देता
तो हम उसका बाबा साहब का बंदा क्यों कहें और बाबा साहब को बदनाम क्यों करें? सीधे सवाल सटीक है। और इसीलिए आप पावर को भूल जाए। अब पावर की जब मैंने बात कही, क्योंकि 2014 है तो हमारे लोग क्या करते हैं भाई, हमारे लोग अभी हमारे लोग क्या कहते हैं फिर बाबा साहब, मैं बाबा साहब को ही कोट कर रहा हूं क्योंकि बाबा साहब के अलावा हमारे पास कोई बड़ी अथॉरिटी नहीं है, ये तो मानते हैं ना, कोई डाउट है क्या पीछे? क्यों भाई डाउट है क्या कोई? नहीं तो तुम्हारे गावत कोणी तरी मोठी अथॉरिटी असेल तर सांगा भाऊ। बाबा साहब अगेन लुक इट दैट नोबडी कैन डेयर टू प्ले मिसशीफ एंड डिस्क्रिमिनेशन विद द सोसाइटी विच हैज 10 डॉक्टर्स 20 लॉयर्स एंड 30 इंजीनियर। बाबा साहब की पुरानी बात है, या समाजामध्ये 10 डॉक्टर 20 वकील 30 इंजिनियर असतील त्या समाजाचं कोणी वाकडे करू शकत नाही अशी साधी भाषा आहे ना? हे तर कोटेशन बाबासाहेबांचं माहित आहे ना, काही लोक आमचे बाबासाहेब वाचत नाही ही पण गोष्ट खरी आहे। आता ते म्हणतात आम्ही इंजिनिअरिंगचा एवढा अभ्यास करतो बाबासाहेब वाचायचे कधी? अब बहाने देखो तो है ही ना, बहाने तो दे सकते लेकिन ये कोई एग्जम्पशन क्लास तो है नहीं कि चलो हमको छोड़ दो। ये बाबा साहब जब कहते थे तो आज देखो हमारे पास क्या है, आर्मी है ना। बाबा साहब ने तो बात बहुत पहले कही लेकिन आज हमारे पास आर्मी है। टुडे देर आर थाउजेंड्स एंड लैक्स ऑफ डॉक्टर्स इंजीनियर्स लॉयर्स among the scheduled caste, scheduled tribe, the backward classes. But the question arises is that how the atrocities and subjugation stopped. हमारे पहले साथी ने एक पीपीटी दिखाई थी ना डॉक्टर स्वप्निल ने, स्वप्निल की शायद या स्वप्निल के बाद वाले ने खैरलाल जी का दिखाया, क्यों नहीं स्टॉप होती इतने लोग होने के बावजूद? The answer is big no, because the intellectual class is busy in its daily routine of earning bread and butter and enjoying the luxuries of life. Sach hai ke galat hai mujhe batao? Sach. Majority ko to sach hai na? Sare to nahi keh sakte lekin majority to hai na? Ab baba sahab ko 10 doctor 20 lawyer 30 engineers se samaj badalne ki baat karte hai। आज 2014 में बाबा साहब के चले जाने के बाद हमारे पास सबसे बड़ी आर्मी है, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स बैकवर्ड इंजीनियर डॉक्टर प्रोफेशनल्स लॉयर्स, कितनी आर्मी है, क्यों नहीं हो रहा है? व्हाई इट इज नॉट हैपनिंग? इसलिए नहीं हो रहा है कि बाबा साहब के ही लफ्जों में मैं जो आंसर दे रहा हूं कि हमारा जो पढ़ा लिखा वर्ग है, सारे पढ़े लिखे इंटेलेक्चुअल नहीं होते, लेट अस बी वेरी क्लियर। हमारी एक गलत धारणा है कि जो एजुकेटेड है वो इंटेलेक्चुअल है, बेवकूफ है। हर एजुकेटेड आदमी इंटेलेक्चुअल नहीं होता और जरूरी नहीं कि हर इंटेलेक्चुअल आदमी एजुकेटेड हो। दादा साहब गायकवाड किती शिकले होते अजी? चौथी पास। रणखांबे किती? बॅरिस्टर। बाबासाहेबांनी रणखांबेला नाही घेतलं तो काही गोष्टी शिकल्या पाहिजेत आपणाला। नुसता एज्युकेटेड क्लासवर भर दिला तर आपण असं समजू नये की एज्युकेटेड क्लासमध्येच इंटेलेक्चुअल आहे। नो, इंटेलेक्चुअलिझम गाडगे महाराजांचं काय इंटेलेक्चुअल होतं? गाडगे महाराज काय कुठल्या डिग्रीवाले होते काय? पण बाबासाहेब आंबेडकरांच्या विरोधात 1930 साली शिवतरकर या मंडळींनी त्या नरे पार्कवर बाबासाहेब आमचा नेता नाही गांधी आमचा नेता आहे अशी म्हणून जेव्हा सभा लावली तर हेच गाडगे महाराज विदाउट बाबासाहेबाला विचारता गेले सगळी ती सभा उधवून टाकली, मारपीट करून टाकली। टाइमली डिसिजन होते, टाइमली डिसिजन होते। हमारा एज्युकेटेड क्लास अगर बाबासाहेब चाहते ये तो होगा क्या? फिर तीसरा, यू कैनॉट बिल्ड एनीथिंग ऑन द फाउंडेशन ऑफ कास्ट, यू कैनॉट बिल्ड अप अ नेशन, यू कैनॉट बिल्ड अप अ मोरालिटी ऑन अ फाउंडेशन ऑफ कास्ट। अंबेडकर का आंदोलन
जाति तोड़ने का आंदोलन, जाति को समाप्त करने का आंदोलन है। और समाप्त कैसे करें इसके ऊपर बहस होती है, होनी भी चाहिए। लेकिन जब हम पावर की तरफ बढ़ना चाहते हैं, साथ में यह भी ध्यान रखना जरूरी है। इसका मतलब यह नहीं होता कि पावर की तरफ बढ़े तो बाकी छोड़ो। पावर इसलिए क्योंकि बाकी का सॉल्यूशन उसमें आता है। इसलिए हमारे इंस्पेक्टर क्यों नहीं है, पुलिस वाले क्यों नहीं है, गवर्नमेंट में पीपी क्यों नहीं। आप जैसे खैरलाल जी की बात की, सादी खैरलाल जी जैसे केस में सरकारी वकील कौन होना चाहिए यह डिसाइड करने की ताकत आपके पास नहीं। जो अच्छी तरह से वो खटला चला, केस चला, क्या जीतोगे, क्या जीतोगे। और इसीलिए मैं आपको बॉम्बे जैसे सिटी में बता रहा हूं, ये हाईकोर्ट में अपने अंबेडकराइट कितने आपको सरकारी वकील मिलते हैं बॉम्बे सिटी में, डिस्ट्रिक्ट की बात तो छोड़ दो, नहीं है, नहीं है। और मैं आपको और फिर एक आईना दिखाऊं, बॉम्बे हाईकोर्ट शुरू हुआ 1857 में, आज तक ये महाराष्ट्र में एक भी सीनियर काउंसिल शेड्यूल कास्ट का नहीं बना। शेड्यूल कास्ट का मैं बौद्ध नहीं बोल रहा हूं, शेड्यूल कास्ट का एक सीनियर काउंसिल नहीं बना। कितनी हिस्ट्री हो गई। तो हम जो कहते हैं कि इतनी है भी, लेकिन कुछ इलाके ऐसे कि आज भी हम अनटचेबल है, अनटचेबल है, बिल्कुल नॉन एग्जिस्टेंस है। लेकिन यह बाबा साहब की परिभाषा को इस्तेमाल करके हम अपने आप को पूछे कि हम कहां हैं, तो फिर बाबा साहब के चले जाने के बाद तो ये हमारा नजरिया है ना। लाखों की तादाद में हम लोग आईएएस है, आईपीएस है, आईएफएस है, आरएएस है, डॉक्टर्स है, इंजीनियर्स है, लॉयर्स है, प्रोफेशनल्स है। बाबा साहब ने खुद फॉरेन को भेजे थे, वो भी वापस आ गए, बाद में बहुत सारे गए, आते जाते चालू है। एनआरआई है हमारे यहां, बहुजन एनआरआई है ना, है कि नहीं, बहुजन एनआरआई बहुत है हमारे पास, लाख एंड करोड़ ऑफ द एम्प्लॉइज जिनको हम इंटेलेक्चुअल मानते हैं कभी कभी, बड़ा लिखा जितना बड़ा अफसर उतना उतना बुद्धिजीवी। ये कौन, ये बेस्ट चेयरमैन होते हैं, बड़े का बेस्ट चेयरमैन मुझे इंटेलेक्चुअल का, और ये तो चेयरमैन झाला नसता तर इंटेलेक्चुअल नहीं, और चेयरमैन झाला तर इंटेलेक्चुअल काय क्राइटेरिया आपले। डायरेक्ट बेनिफिशियरी ऑफ द स्ट्रगल मूवमेंट, ये सारे तो बेनिफिशियरी है ना, ये सारे फायदेमंद समाज के लोग, ये इतने सारे बाबा साहब के बात बनने के बाद जब हम 2014 की बात करें तो फिर भी बाबा साहब को फिर याद करना चाहिए। और ये बाबा साहब का हिस्टोरिकल स्पीच है 18th March 1956 आगरा रामलीला ग्राउंड। और देखो बाबा साहब क्या कहते हैं, द एजुकेटेड पीपल हैव बिट्रेड मी, आई वॉज थिंकिंग दैट आफ्टर एजुकेशन they will serve their society, but I find that a crowd of clerks are gathered around me who are engaged in filling their belly, stomach. Crowd of clerks. क्यों बाबा साहब को कहना पड़ा 56 में? अगर बाबा साहब ने उस वक्त कहा तो आज भी कह देंगे, आज भी अगर हम इस सेंटेंस को दोहराए। देखो विवेक कुमार जी ने अपने लिए रिजर्वेशन ढूंढ लिया, ये उनके लिए ये उनके लिए कहा कि ये सारे जो पढ़े लिखे लोग हैं, एजुकेटेड पीपल, उसमें प्रोफेसर आता है ना या नहीं आता है? आता है लेकिन रिटायर्ड प्रोफेसर नहीं आता। दीज एजुकेटेड पीपल, दे आर जस्ट क्राउड ऑफ क्लर्क्स, क्राउड ऑफ अ क्लच। कितने बाबा साहब गुस्सा हुए होंगे बताओ, कितना दुख होगा होगा। बाबा साहब ऐसे वैसे तो नहीं कहेंगे ना, पछताए ना, पछताए। क्राउड ऑफ द क्लर्क्स हु आर बिजी इन फिलिंग देयर ओन स्टमक बेली, और आगे कहते द क्लास हु वाज एक्सपेक्टेड टू लीड द सोसाइटी। बाबा साहब चाहते थे पढ़े लिखे लोग क्या करे, ये समाज को लीड करे, पढ़े लिखे लोग समाज को लीड करें,
became the most obedient servant of the government. Lekin bane kya? Sarkar ke damad bane. Obedient class. Naukriya kar rahe, damad bane. Aur ye kehte hai baba sahab. And the movement was left for half-hearted and immature people. Ye sabse badi underline karne wali baat hai. Educated class ne. Then movement was left to whom? Half-hearted Ambedkarite. Immature people. तो इमैच्योर पीपल वो बेचारे जितना चलेगा उतना ही लेके जाएंगे ना, जिनके उतना अकल में आएगा वही करेंगे ना, क्योंकि पढ़े लिखे लोग क्लर्क्स बन के गवर्नमेंट के ओबीडियंट सर्वेंट बने बैठे. जब ओबीडियंट सर्वेंट बने बैठे हैं तो फिर आपको कंपैरेटिव मॉडल लो, कोई कैनेडा से चला रहा है, कोई अमेरिका से चला रहा है, कोई यूके से चला रहा है, और हमारे से हमारे से कहा ओबीडियंस. जब बाबा साहब के इस शब्द का इस्तेमाल करना पड़ा कि दिस पीपल हैव बिट्रेड मी, तो इससे ज्यादा तो और कड़क शब्दों का इस्तेमाल बाबा साहब नहीं कर सकते थे. तो इन्होंने कहा कि वेर आर द एम्प्लॉयज, और पोस्ट 1956 सिनेरियो में हमारा एम्प्लॉय क्लास, एजुकेटेड क्लास. अब देखो, एंगेज इन डीलिंग विद द पेटी सर्विस मैटर्स. बाबा साहब की जयंती करो, पूरी भाजी बांटो, फ्री मेडिसिन दवा बांटो, दीक्षा भूमि चैत्य भूमि में चले जाओ, और उधर समटाइम्स कुछ हेल्प वगैरह होगा तो वो करते रहो. ये पढ़े लिखे लोगों का काम. अगेन अब ये काम बेचारा हमारा अनपढ़ लोग भी करते हैं. वो जो रेलवे स्टेशन पे नागपुर में हमारे हमार लोगों की बड़ी संगठन है, वो भी वही काम करती है. तो हमार लोगों की भी संगठन वही काम करती है, बाबू लोगों की भी संगठन. सच है ना, नागपुर है, दीक्षा भूमि है, और इसके आगे भी चले जाए. अब ये बताओ, अगर ये एजुकेटेड क्लास भी काम करता है, ये अनएजुकेटेड क्लास भी काम करता है, what is the difference? What is the difference? वही काम अगर वही तुम लोग कर रहे हो, and that's the picture. ये देखो, पढ़ा लिखा आदमी नहीं है वो बेचारा ये करता है, और ये हमारा डॉक्टर इधर बैठा है कोई. अब एक दिन में चैरिटी ट्रस्ट चलाओगे 6 दिसंबर, इसका मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि करना नहीं चाहिए, अच्छी बात है. आप अपनी जिंदगी की शुरुआत उस दिन से करें तो मैं मानता हूं कि चलो लगातार कारवा है. लेकिन ये इमैच्योर क्लास और ये मैच्योर क्लास, एक दिन में हम वही काम करके कौन सी रिवॉल्यूशन खड़ी करेंगे? अंबेडकर आंदोलन सेवा का आंदोलन नहीं है. अंबेडकर मूवमेंट इज नॉट अ सर्विस ओरिएंटेड मूवमेंट. Ambedkar movement is the movement of a structural changes. Structural changes. और जब structural changes आएंगे तो यह service करने की जरूरत नहीं है. और इसीलिए basic difference जो हमारे दिमाग में educated class पढ़े लिखे लोगों में यह होना चाहिए कि when we claim ourselves educated, और इसलिए मैंने बाबा साहब की 1956 से लेकर फिर बाबा साहब का ये एनालिसिस ऑफ कास्ट का पुराना मानते फिर बड़ा हिस्टोरिकल वर्क है. और देखो क्या कह रहे बाबा साहब, क्या कह रहे एजुकेटेड क्लास के बारे में. बाबा साहब कह रहे, आवर एजुकेटेड एलाइट ऑलवेज फ्लाई हाई अवे फ्रॉम द सोसाइटी. Fly high away from the society. सच है क्या झूठ है? बाबा साहब ने तो कहा है, झूठ कैसे बोलोगे? Again, the more he is high, the more he would be keep up the society. सच है ना? कई सारे उदाहरण. He hides his caste. And is eager to associate with the Brahmanism. अब इसके सबूत देना जरूरी है क्या?
इसके तो सारे सबूत के ऊपर सबूत भरे पड़े हैं। जो सेकंड फ्लोर लगेगा तो फर्स्ट फ्लोर लगा खाली भगतच नाही, याचे सगळी उदाहरणं भरपूर आहे. ही फॉरगेट्स हिज प्लेस इन द स्टेज अँड पोझिशन इन द सोसायटी. जब तक मार नहीं पड़ती तब तक, जब मार पड़ती है अरे आपके लोग किधर है, आंबेडकर जयंती तो भूषण घेऊया. जब तक मार नहीं पड़ती तब. ये बाबा साहब को एनालिसिस ऑफ कास्ट में भी कहना पड़ा. तो बाबा साहब को ये सारी बातें उस वक्त कहने के कारण मैं आपके सामने सवाल पूछ रहा हूं, फिर जो जवाब ढूंढ रहा हूं मैं बाबा साहब के माध्यम से ढूंढ रहा हूं कि व्हाट इज द रोल ऑफ इंटेलेक्चुअल्स टुडे, व्हाट इज द रोल ऑफ अंबेडकराइट एजुकेशन और एजुकेटेड और इंटेलेक्चुअल पीपल. और एक देख लीजिए फिर एनालिसिस ऑफ कास्ट में बाबा साहब कहते हैं कि हर समाज को बदलने में इंटेलेक्चुअल क्लास की बहुत बड़ी भूमिका होती है. ये पढ़ो, बाबा साहब के एनालिसिस ऑफ कास्ट में है. किसी भी समाज को बदलाव के उस अंतर तक लेके जाने में इंटेलेक्चुअल क्लास की बड़ा भारी रोल रहता है, भूमिका रहेगी. अगर वो क्लास भूमिका अदा करेगा तो वो समाज अपने मंजिल तक पहुंचेगा, और अगर नहीं करेगा तो फिर बाबा साहब क्या कहते, देखो, इन एवरी कंट्री द इंटेलेक्चुअल क्लास इज द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल क्लास. क्योंकि इंटेलेक्चुअल क्लास प्रभावित करता है. अब सिंपल उदाहरण है, हमारे समझो कोट बूट पहने वाले हमारे लोग गए, जाओ भी नहीं मी का देवाला मारत नहीं पण मी जरा मंदिर बघून येतो ना. मैं भगवान को मानता नहीं लेकिन मैं जरा मंदिर जाके देख के आता हूं. ठीक है, वो अच्छी सही में मानता भी नहीं लेकिन जाता है मंदिर देखने को. आर्किटेक्चर कैसा है, शिल्प कैसा है, भगवान कितने मुंह वाला है, हाथ वाला है, सब देखता है. लेकिन वो जब मंदिर में जाता है तो पड़ोस में किसी गरीब घर का एक यंग लड़का होता है, वो अपने बाप को रोकता है, तू मंदिर में क्यों जाता है? तब उसका बाप कहता है, देख वो पढ़ा लिखा आदमी है ना, वो सूट बूट वाला आईएएस अफसर है, वो कैसा मंदिर जाता है? वो जब मंदिर जाता है तो मैं क्यों नहीं जाऊं? अब इसके मन में नहीं होगा वो भगवान के बारे में रिस्पेक्ट जो भी है, लेकिन मॉडल मिल गया. तो हमारे काम ऐसे नहीं होने चाहिए जो गलत तरीके के मॉडल बन सकते हैं, आवा साहब ये कहते हैं कि बिकॉज दिस क्लास इज द इन्फ्लुएंशियल क्लास. आगे, इफ नॉट द गवर्निंग क्लास, अगर गवर्निंग क्लास भी नहीं है मान लो, स्टिल ही इज द इन्फ्लुएंशियल क्लास. द इंटेलेक्चुअल क्लास इज द क्लास विच कैन फोरसी भविष्य, काय घडेल त्याची अक्कल असते, त्याच्याकडे कपॅसिटी असते. इट इज द क्लास विच कॅन ऍडवाइज अँड गिव्ह अ लीड, ऍडवाइज अँड लीड, यही क्लास दे सकता है. इन नो कंट्री डज द मास ऑफ द पीपल लिव इन द लाईफ ऑफ इंटेलिजंट थॉट. कुठल्याही देशामध्ये बहुतांशी लोक हे इंटेलेक्च्युअल नसतात, त्यातले काहीच लोक इंटेलेक्च्युअल असतात. दोज हू कॅन गिव्ह लीड, those who can give advice. बाबा साहेब पुढे असं म्हणतात, इट इज लार्जली इमिटेटिव्ह. जो बहुतांशी वर्ग असतो तो इमिटेशन करत असतो. प्रस्थापित वर्गाचं आपण कसं इमिटेशन करतो, तसं आपल्यातल्या शिकल्या सवडलेल्या लोकांचं बिचारे अडाणी लोक आपले इमिटेशन करत असतात. लार्जली इमिटेटिव्ह अँड फॉलो द इंटेलेक्च्युअल क्लास, उसको देख के करता है. आगे देखो, देर इज नो एक्झॅग्रेशन इन सेइंग दॅट entire destiny of a country depend upon its intellectual class. Entire destiny of a country depend upon intellectual class. अब ये इधर सवाल ढूंढो कि ब्राह्मणों ने 100 साल 150 साल 500 साल क्यों राज किया, उसके लिए क्या क्या किया, उनके इंटेलेक्चुअल लोगों ने क्या क्या किया. और फिर हम अपने आप को पूछो कि हम जिस समाज में से पैदा हुए वो हमारा इंटेलेक्चुअल क्लास
वेर आगे बाबा साहब कहते हैं इफ द इंटेलेक्चुअल क्लास इज ऑनेस्ट इंडिपेंडेंट एंड डिसइंटरेस्टेड इट कैन बी ट्रस्टेड टू टेक द इनिशिएटिव एंड गिव अ प्रॉपर लीड व्हेन क्राइसिस कम्स क्राइसिस अराइजेस जब समाज को जरूरत होती है तब वो ऑनेस्ट होगा इंडिपेंडेंट होगा और उसका खुद का कोई इंटरेस्ट नहीं होगा तो ही लीडरशिप देगा तो ही इनिशिएटिव देगा आगे बाबा साहब कहते हैं इट इज ट्रू दैट इंटेलेक्ट इंटेलेक्ट बाय इटसेल्फ इज नो वर्च्यू मतलब आप बुद्धिमान है ये कोई अपने आप में बड़ी भूमिका नहीं है आप कहेंगे मेरी क्वालिटी कोई नहीं है बाबा साहब कह रहे कि इट इज अ वर्च्यू इटसेल्फ इज नो वर्च्यू इट इज ओनली अ मीन्स and the use of a means depend upon the ends which an intellectual person pursues. मेरे पास दिमाग है लेकिन वो दिमाग किस काम में लग रहा है मैं बुद्धिमान आदमी खुद को मानता हूं लेकिन मेरी बुद्धिमानता किस काम के लिए लग रही है मैं अपने आप को इंटेलेक्चुअल मानता हूं समाज मुझे परसेप्शन से देखता है लेकिन वो इंटेलेक्चुअल किस मकसद से मैं इस्तेमाल कर रहा हूं इसके ऊपर वो इंटेलेक्चुअल है या नहीं उसका डिपेंड करेगा और आगे जो बाबा साहब कहते हैं वो तमाचा मारने वाली बात है एन इंटेलेक्चुअल मैन कैन बी अ गुड मैन बट ही कैन इजिली बी अ रो रोबिन्स रोबिन्स बेईमान बेईमान गद्दार क्रिकेट फेलो बेईमान इज अप्रोप्रिएट बेईमान बुद्धिजीवी है लेकिन बेईमान बुद्धिजीवी है लेकिन ईमान हम अपने आप को भी क्लासिफाई करने की कोशिश करें कि हम कहां थे हम भी कहां थे अगर जब हम अपने आप को देखेंगे तो फिर आगे सिमिलरली एन इंटेलेक्चुअल क्लास में बी अ बैंड ऑफ हाई सोल पर्सन ready to help, ready to emancipate erring humanity or it may easily be a gang of crooks or a body of advocates of a narrow clique from which it draws its support. एक paragraph यही paragraph से बुद्धिजीवी इसको कहना चाहिए नहीं कहना चाहिए इससे साफ हो जाता और इसलिए हमारे समाज में जब हम बाबा साहब अंबेडकर के आंदोलन की बात करते तो हमें किस तरह के इंटेलेक्चुअल चाहिए दिस इज द इंडिकेटर दिस इज द क्लियर इंडिकेटर इफ दिस काइंड ऑफ इंटेलेक्चुअल्स वी रिक्वायर आवर मूवमेंट रिक्वायर दिस काइंड ऑफ द इंटेलेक्चुअल्स स्कॉलर्स होना एक अलग बात है और इस तरह के इंटेलेक्चुअल होना यह दूसरी बात है और इसीलिए बाबा साहब जिस तरह से हमें इंटेलेक्चुअल की अपेक्षा करते हैं वैसे अगर इंटेलेक्चुअल पैदा नहीं हुए तो हमारे पास पढ़े लिखे लोग होंगे बाबा साहब चाहते वैसे पढ़े लिखे नहीं होंगे और इसीलिए व्हाट वी मस्ट नॉट फॉरगेट ये बुरी दूसरी बात है कि इंटेलेक्चुअल है साइड बाय साइड अगर इस बात को आप पकड़ के चले तो उस रास्ते से जा सकते हो जैसे आर्य अष्टांगिक मार्ग हम मार्ग है तो दिस इज द वे How to go to that level? Our first thing, we live in a caste and totalitarian society. ये पहली बात ध्यान में रखें हम कौन से समाज में रहते हैं मुझे अभी भी याद है 84-85 में हम एक मीटिंग कर रहे थे कितने भंडारी हॉल दादर में और वो उसमें हमारा एक गेस्ट था बैरिस्टर परमा पढ़ा लिखा अमेरिका में रहता था बॉम्बे सेंट्रल में और वो बैरिस्टर परमार उसने खुद अपने भाषण में कहा कि हमारे देश में कोई जात पीत नहीं है अंटचरमिटी नहीं है मेरे सामने वाली बात बैरिस्टर परमार 84-85 वैसे आज भी कई सारे लोग हैं ना सिटी में रहने वाले कई सारे नहीं मैं अभी किधर है अभी तो सब बराबरी के लेवल पे इक्वालिटी के लेवल पे है हमारे सोसाइटी में ऐसा कुछ नहीं है वैसा कुछ नहीं है फॉरगेट सेकेंड हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि हम विक्टिम क्लास के लोग हैं और विक्टिम क्लास कौन
जो सोशल सिस्टम का विक्टिम है, शिकार है, सोशल सिस्टम का शिकार बना है, विक्टिम बना है, उस क्लास से ताल्लुकात रखने वाले लोग हैं। वी बिलोंग टू द लैटर क्लास विच हैज बीन केप्ट अवे फ्रॉम पावर स्ट्रक्चर फॉर सेंचुरीज। महात्मा फुले की वो पंक्ति है याद करो, सत्ते विना सकळ कळा अडियाव कळा तुसारे म्हणा। एका बाजूला विद्येविना मती गेली आहेच, पण दुसऱ्या बाजूला फुले सांगतात दीज पीपल हॅव बीन केप्ट अवे फ्रॉम द पॉवर स्ट्रक्चर फॉर सियर सेंचुरीज इयर्स टुगेदर। वी बिलॉन्ग टू दॅट क्लास, वी बिलॉन्ग टू दॅट क्लास विच कंटिन्यूज टू सफर, ह्युमिलेट, डिस्क्रिमिनेट irrespective of our global national laws and declarations। हम उसी समाज से ताल्लुकात रखते हैं जिस समाज से लोगों को आज भी गैर बराबरी, ना इंसाफी, शोषण, दमन, शिकार होना पड़ता है। खैरलान जी है और जो भी हो, कई सारे उदाहरण है। अगेन वी बिलोंग टू द सेम क्लास वेर आवर पीपल आर फोर्स टू लीव अ लाइफ ऑफ सेमी स्लेव, डिपेंडेंट पीपल इन इंडिपेंडेंट इंडिया, डिपेंडेंट पीपल इन इंडिपेंडेंट इंडिया, स्लेवरी वाले। अब इसके उदाहरण देना है तो बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट है, बहुत सारे रिपोर्ट से, डॉक्यूमेंट से, वो आप देख सकते हैं। एंड फाइनली ये सारा है, व्हाट वे आउट, विच वे सल्वेशन, दैट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट। व्हाट वे आउट, विच वे सल्वेशन, विच वे सल्वेशन, ये टाइटल बाबा साहब के 1936 के लेक्चर का है जो बॉम्बे में डिलीवर किया था। और इसीलिए ये सारी बातें हमें ध्यान में रखना चाहिए एक बुद्धिजीवी के नाते। और इसमें पहली करिए कि जो समाज को बदलना चाहता है वो पहले समाज को समझना जरूरी है। जो समाज को समझ नहीं सकते वो बदलेंगे कैसे, कैसे बदलेंगे? टू अंडरस्टैंड, किसी भी समाज को हम चाहते हैं कि एक नया समाज बने तो समझना पड़ेगा, उसकी कॉम्प्लेक्सिटी समझनी पड़ेगी। अगर ये नहीं समझेंगे और ये बेहतरीन तरीके से पोस्ट बाबा साहब पीरियड में कांशीराम साहब छोड़कर कोई समझा नहीं सका, बेस्ट बोले सिंपल है, 15% वर्सेस 85, वेरी सिंपल, 15% ऊपर लोग है बाकी सब नीचे है। अब इसको कोई क्लास स्ट्रगल के भाषा में कहे तो बाबा साहब ने तो कास्ट को क्लास बना दिया, शेड्यूल कास्ट के नाम पे सारे 1500 इकट्ठे हो गए तो क्लास बन गया, शेड्यूल ट्राइब के नाम से 1000 इकट्ठे हो गए तो क्लास बन गया। ये कम्युनिस्टों को कभी नहीं आया कि कास्ट का कैसा बनाया जाता है क्लास, लेकिन बातें करते रहे क्लास स्ट्रगल। इधर बिल्कुल 15 वर्सेस 85, इतना सिंपल, ये सारे नीचे है, ओबीसी इतनी जातिया, एससी इतनी जातिया, एसटी इतनी जातिया, ये सारा सिंप्लीफिकेशन। जिनको समाज का आकलन नहीं होगा, जिस चीज को बदलना है उसका ही आकलन नहीं, तो हम कैसे बदलेंगे, कैसे बदलेंगे? और समाज का आकलन मतलब अगेन कि एक बड़ा डिस्कोर्स है, ये कोई छोटा डिस्कोर्स है, कैसे लिखेंगे, पेपर लिखेंगे, सेमिनार कॉन्फ्रेंस के लिए ऐसा बुक लिखी गया, ऐसी नहीं है, ये बहुत बड़ा पिक्चर, और इसलिए बहुत बड़ी जगह मार खाते लोग। समाज को नहीं समझेंगे, खास करके अंबेडकराइट मूवमेंट में कास्ट मैकेनिज्म को समझना बहुत बड़ा जरूरी है। बिना कास्ट मैकेनिज्म को समझे उसको ऑपरेट करना मुश्किल है, और बिना ऑपरेट किए उसको डिस्ट्रॉय करना मुश्किल है। मैं आपको उदाहरण दूंगा, 1928 में साइमन कमीशन आया, उत्तर भारत में बाबा साहब को आदेश मानकर एक आरसी चौरासिया नाम का एक बुजुर्ग था, अभी तो मर गए, सौभाग्य से कांशीराम साहब के साथ मैं उनको मिला, तो चौरासिया ने गो बैक साइमन आंदोलन लखनऊ में किया था। बाबा साहब उस वक्त सारे अपने पिछड़ों को, शूद्राति शूद्रों को, नीची जातिया में नाम लिखने को बोल रहे थे कि आप भाई आपके लिस्ट में लाओ, नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ। बाबा साहब कह रहे थे तो कांग्रेस वाले कह रहे थे आप नीचे क्यों जा रहे हो, ऊपर आ जाओ, ऊपर आ जाओ। अब ऊपर आ जाओ के कहने के तरीका कैसे है? अब यादव है, यादव तो पिछड़ा है ना,
यादव तो पिछला है, अब यादव को बताने का, यार तू तो यादव है, यादव मतलब तू तो कृष्ण खानदान का है, अब कृष्ण मतलब भगवान कृष्ण, तो तू कहां अंबेडकर के महार के पीछे जा रहा है, ये क्या सिस्टम रिलीजन को, माइथोलॉजी को, रिलीजियस स्क्रिप्चर को कैसे इस्तेमाल करती है। निग्रो स्लेवरी के बारे में इवन बाइबल को जस्टिफाई करके कहा कि बाइबल जस्टिफाई द स्लेवरी, मार्टिन लूथर किंग ने निगेट किया वो अलग बात है, लेकिन दिस पीपल जस्टिफाई यूज रिलीजियस माइथोलॉजी। अपने देश में भी कास्ट को जस्टिफाई करने का जितना भंडार है उतना भंडार दुनिया में किसी को जस्टिफाई करने के लिए नहीं है। अब उतना भंडार अगर तोड़ना तो आपके पास उतना भंडार तो खड़ा करना पड़ेगा, उसको ब्रेक करना पड़ेगा, हिट करना पड़ेगा, और हमें हिट करना है तो ऑपरेट करना पड़ेगा, और ऑपरेट करने के लिए समझना है, बिना समझे नहीं हो सकता। इसलिए अंबेडकरी आंदोलन ये भी है, जिन लोगों को जाति के नाम पे तोड़ा उनको जोड़ना, ये अंबेडकरी आंदोलन है। और जब तोड़े हुए लोगों का जोड़ना, एक साथ जोड़ना, उनका भाईचारा पैदा करना, वो बुद्ध के पास जाने वाला नजदीक का रास्ता है। आप कहेंगे डायरेक्टली तू बुद्धम शरणम कर, वो भाग जाएगा, वो भाग जाएगा। हमको भी बाबा साहब ने छोड़ के भगवान बुद्ध खुद खड़े होके आके कहते ले ले, हम कहते हम महार लोग है, खानदान महार है, हम थोड़ी बात मानते तुम्हारी, अब एक बड़े महार ने बताया इसलिए मान रहे। अब कारण कुछ भी हो सकता है, इंटेलेक्चुअल होगा, सब कुछ होगा। मेरा कहने का तात्पर्य, बाबा साहब को छोड़कर अगर कोई भी आदमी का कि कहता कि मेरा प्रोडक्ट है तू ले ले, तुम लेते? हमारे जैसे बदमाश लोगों की कोई है ही मुकाबला? कोई नहीं हो सकता। अब वो बड़ा हमारा सेल्समैन है, उसने कह दिया कि तुम यही ले लो, तो हमने ले लिया चुपचाप, क्योंकि हम ट्रस्टेड बिलीव कर रहे हैं। इसलिए व्यवस्था को समझने की, और व्यवस्था को समझने के मतलब ये मत समझो कि व्यवस्था इधर उधर फैली है। चंबल मध्य उदया चमार नाम का एक डाकू था, मानसिंह के टोली में था। देखो ये बहुत खराब बातें, समाज व्यवस्था को समझना बहुत जरूरी है। चंबल घाटी में मानसिंह डाकू के गैंग में उदया चवार नाम का एक डाकू था। अब साला वो किसी को मारने में मरने में भी कम नहीं था, उतना तगड़ा था, लेकिन जब भी लूटपीट का माल होता था उसको कम हिस्सा मिलता। अभी मानसिंह की गैंग कम हिस्सा मिलता था। उसने एक दिन पूछा, सरदार जी मैं किसी को मारने मरने में तो कम नहीं हूं, फिर मेरे किससे भी इतना क्यों? और उसको मानसिंह ने जवाब दिया, तू चमार। अब जगजीवन राम को तो यही जवाब मिला, चंबल वाले को भी यही जवाब मिला, और कहीं कहीं चंबल में तो ऐसे जवाब मिलते हैं, मिलते हैं। सिस्टम, सिस्टम को समझे बगैर, क्योंकि सिस्टम को बदलना एक सिविल वॉर है, यह सिविल वॉर, और यह सिविल वॉर में कितनी आर्मी आप अपने बाजू में खड़े कर सकते हो उसके ऊपर आपकी विक्ट्री तय है। अगर आप अपनी आर्मी कम करोगे, कमजोर करोगे, तो आप हारने वाले पक्के हो, चाहे आप बुद्धिज्म के नाम पर हो, शेड्यूल कास्ट के नाम पर करो, किसी भी नाम दे दो, नाम कोई भी दे, नाम कुछ भी नहीं। ये एक सिविल वॉर है, वॉर है। अंबेडकर आंदोलन एक बड़ा सिविल वॉर है, और ये सफल नहीं होना चाहिए, इसलिए उतने ही सैनिक काउंटर रिवॉल्यूशनरी फोर्सेस देश में मौजूद है, इस बात को स्वीकारना पड़ेगा। और वो स्वीकार के उनकी तैयारी जितनी है उनसे ज्यादा हमारी कैसी तैयारी होगी, ये था हमारे हाथ में। उनके हाथ में क्या है वो तय करेंगे, हमारे हाथ में क्या है हम तय करेंगे। जो हमारे बस में है उसका फैसला हम कर सकते, और इसीलिए सिस्टम, सिस्टम को नहीं समझे तो फिर बाकी गड़बड़ होगी। और सिस्टम में मैंने डिटेल नहीं गया, टाइम भी नहीं, टाइम के कारण नहीं गया,
क्योंकि सिस्टम में देखो विक्टिम लोगों को जोड़ के रखना ये अंबेडकर के आंदोलन को लीड करने वाले लोगों की जिम्मेदारी है, विक्टिम लोगों। अब विक्टिम जब मैंने कहा तो शेड्यूल कास्ट हो सकता है, ट्राइब हो सकता है, बैकवर्ड हो सकता है, माइनॉरिटी हो सकता है। कैसे जोड़े? दो तीन पैगाम उदाहरण, ये सामने डेटा है, ये डेटा है, ये कांशीराम साहब की पिक्चर ऐसी है कि ये देश का अपना पहला नेता है जो ऐसे केडर कैम लेता था, ऐसे समझाता था, और हम वो भाग्यशाली, भाग्यशाली हम टर्म नहीं यूज करेंगे, लेकिन वो हम फॉर्चुनेट लोग हैं जो इस केडर कैम के माध्यम से पैदा हो चुके हैं, जो उसमें हमें मौका मिला। तो इसमें यह देखो कि हम कैसे जोड़ के रखें, व्हाट इज द मींस, और ये है, ये देखो भाई ये 15% वाले हैं, ये 85% वाले हैं। देखो ये 15% वाले पॉलिटिक्स में कितने हैं, और हमको कहते हैं पॉलिटिक्स बहुत गंदी चीज है, आप मत जाओ, लेकिन इनकी परसेंटेज इतनी, हमारी इतनी, हमारी आबादी कितनी हुआ अलग बात, आबादी तो बहुत बड़ी है, मैं आता हूं जॉब में देखो वो इतने हम इतने, इंडस्ट्री में वो इतने हम इतने, एजुकेशन में वो इतने हम इतने, लैंड में वो इतने हम इतने, कई बराबरी के आधार पर तोड़े गए लोगों को जोड़ना ये अंबेडकर आंदोलन का माध्यम है, माध्यम। आज के जमाने में हम कैसे जोड़ सकते हैं देख लो, क्योंकि कारपोरेट का कल्चर का जमाना है, और ये कारपोरेट सेक्टर में ये जो फिगर है ये 2010 या 11 के, 10 के है। कारपोरेट सेक्टर में देखो ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इंडियन कारपोरेट बोर्ड मेंबर्स, ब्राह्मीण कितने हैं देखो, परसेंटेज देखो, वैश्य कितने, क्षत्रिया कितने, और अदर्स, अदर्स हमारा नंबर किसमें है, अदर्स, हम तो अदर वाले ना, अदर्स में देखो ये देखो नीचे, ओबीसी तो ठीक है 3.8, लेकिन पॉपुलेशन तो देखे तो कुछ नहीं, एससी एसटी देखो 3.5, पॉपुलेशन देखो कितनी है। अब ये अपर कास्ट वाले, ये टोटल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में आपकी क्या है, कहा है हम, वेयर वी आर, फोका यंत्र ले लो, हम कहा खड़े हैं, कहा खड़े हैं। ये एक सिर्फ जरिया नहीं, संचार कमेटी रिपोर्ट नहीं दुखाऊंगा मैं आज समय के कारण, लेकिन जब हम इस बात की, जरा पीछे ले लो भाई इसको, कहता है हाँ इसमें ये देखो, ये है एक्चुअल पोजीशन नॉर्म्स की, ये भी है गवर्नमेंट का डेटा, ये 2011 का है, 2011 का एससी एसटी एक्चुअल पोजीशन कितना है, सेक्रेटरी में 2.7, एडिशनल सेक्रेटरी 3.8, ज्वाइंट सेक्रेटरी 9.6, डायरेक्टर 4.1, ग्रुप ए में देखो, ग्रुप बी में इतना, ग्रुप सी 23, ग्रुप डी में 26, सफाई कर्मचारी तो सारे हैं हमारे, कर्मचारी हमारे पास, झाड़ू किसी और के पास। ये जो हिस्सेदारी है हर वर्ग की, इससे तो कम से कम समझना चाहिए कि हम कहां है, हमें कितना फासला करना है और हमें कहां तक पहुंचना है। अगर इस बात को नहीं समझेंगे तो हमें थोड़ी दिक्कत हो सकती है, और इसीलिए सारे जो महापुरुषों के आंदोलन है वो समय के कारण मैं आपके सामने नहीं रख सकता, लेकिन ये सारे महापुरुषों के आंदोलन है, उस महापुरुषों के आंदोलन के बाद जब 2014 में हम लोग हैं, तो 2014 में हमें किस तरह की व्यवस्था में रहना पड़ता है वो इसके कुछ मायने। ये एक बात ध्यान में रख लो, किसी ने मीडिया की बात कही, चल रहा था सब्जेक्ट, देश का मीडिया क्या कहता है आपको, सीधा पॉलिसी ऑफ ब्लैकआउट एंड ब्लैकमेल, आपको एक तो आउट कर देगा, नहीं तो खबर छापेगा वो आधी अधूरी जो बदनाम करने वाली है, वो उस तरह का रवैया अपनाएगा। इल विल अटैक, अटैक होना ही है, सामाजिक राजनीतिक आंदोलन में जो भी सक्रिय है उसके ऊपर अटैक होना ही है, कोई बच नहीं सकता, बचेगा वो और कुछ कहे, बच ही नहीं सकता, कोई ना कोई आदमी आपको बुरा कहेगा,
अब बुद्ध को नहीं छोड़ा, तुकाराम महाराज को नहीं छोड़ा, जो प्रतिमा मुझे शिवाजी महाराज की दी बच्चों ने बनाई वो शिवाजी महाराज को भी नहीं छोड़ा, उनको भी तो पूरा कहा। तो अटैक होना ही, जो समाज को दिशा देने का काम करते उनके ऊपर अटैक होना है, जो समाज को बदलाव तक लेके जाना चाहते उनके ऊपर अटैक होना है। तो ये आपको लेसन है, इलिविल अटैक ये होना ही है। और इलिविल अटैक मैं आपको सीधा उदाहरण देता हूं, सीधा फॉर एग्जाम्पल, और जो द ग्रेट इंडियन सीरीज आई थी टीवी पे, अब मैं उसमें पार्टिसिपेट हुआ था, मुझे मौका मिला था कि बाबा साहब ग्रेटेस्ट इंडियन है वो आर्ग्यू करने का, जिसके कारण कई सारे लोगों ने कहा कि अपने वोट भी बढ़े, कनेक्टिविटी हुई, वोट पड़े। लेकिन उस वक्त मेरे ऊपर अपने ही एक पेपर में लिखा था आप क्यों गए, क्यों गए, क्योंकि उसमें गांधी नहीं था, गांधी को रखना चाहिए था, मतलब कारण। अब वो बात कितने सही गलत वो अलग बात है, लेकिन ये होता है। आज भी मैं आपको उदाहरण पे तौर पे बता दूंगा कि अटैक होना ही है, क्योंकि यहां कई किस्म के इंटरेस्ट के साथ लोग काम करते हैं, चाहे अपने हो चाहे पराए, पराए तो करने ही है, इसमें आपका कैरेक्टर एसोसिएशन चारित्र हनन होना। अरे संजय मेरा बहुत आंकड़ा है, क्या समझता है, 10 लोगों का काम, कैरेक्टर एसोसिएशन होना क्यों होना है, क्योंकि आप परिवर्तन के आंदोलन में आगे हो, इसलिए होना। अगर आप आंदोलन में नहीं होना बहुत अच्छा आदमी है, किसी को तकलीफ नहीं देता, बेचारा बेचारा बहुत अच्छा आदमी है, किसी को भला बुरा नहीं कहता। अरे मुझे अगर कहना है कि बाबा साहब अम्बेडकर सही है तो मुझे कहना पड़ेगा गांधी गलत है, पटेल गलत है, नेहरू गलत है। आप ऐसे कैसे उम्मीद कर सकते कि मेरे से, नहीं नहीं आप कहो ना बाबा साहब कितने अच्छे, अच्छा मैं बाबा साहब कहूंगा कितना अच्छा है, ये इधर से चिल्ला रहा है गांधी अच्छा है गांधी अच्छा है, मैं चुप रहूं, कैसे होगा। क्लैरिटी कॉन्फ्लिक्ट के बिना नहीं आती, क्लैरिटी कॉन्फ्लिक्ट के बिना नहीं आती, और सामाजिक परिवर्तन के आंदोलन में कॉन्फ्लिक्ट होना तय है, क्योंकि मैंने फिर वही कहा कि दिस इज अ सोशल बैटल वॉर, एक वॉर है, जंग है, जंग में जिसकी पावर चली जाएगी वो तो विरोध करेगा, जिसके बाय बर्थ प्रिविलेज से वो चले जाएगी तो विरोध करेगा, ही विल डू बाय ऑल मीन्स ऑल मेथड्स डू आर डाय, क्योंकि उसके तो पूरे खानदान का सवाल है, हिस्ट्री का सवाल है, वो क्यों करेगा, क्यों करेगा। कैरेक्टर एसोसिएशन होना स्वाभाविक है, इसमें डीमोरलाइजिंग पीपल एंड पार्टी कैडर्स मूवमेंट कैडर्स ये होना भी है, डीमोरलाइजिंग। आजकल सारे सर्वे देखो आ रहे हैं, पोल इलेक्शन सर्वे हमेशा ऐसे आते हैं, अभी इलेक्शन कमीशन ने नोट लिया, लेटर लिखा कि भाई इसकी जांच होनी चाहिए, ये हमेशा पोल सर्वे जो होते हैं वो डीमोरलाइजिंग इफेक्ट, ये उनका मेन मकसद होता है, किसी को तो डिमोरलाइज करना है और अपने कैडर अपने वर्कर का हौसला आगे बढ़ाना है। मिस प्रोपोगंडा लीडर्स के बारे में, कैरेक्टर के बारे में, उनके निजी लाइफ के बारे में मिस प्रोपोगंडा होना स्वाभाविक है। फॉल्स मैनिपुलेशन प्रोजेक्शन वो भी एक इलेक्शन का हथकंडा। मैं आपको और ये वो मिस प्रोपोगंडा जो है वो बता दू, मायावती के पास बहुत पैसा है, कितना पैसा है ना प्रोपोगंडा न्यूज पेपरों में, बाकी लोग बोलते हैं ना। अब जयललिता के पास कितना पैसा है इसकी कोई बात नहीं करेगा, वो अन्ना हजारे बेचारा अपना इधर से गया उधर बंगाल बंगाल, क्या नाम उसका अन्ना हजारे, वो बोलते हैं ममता दीदी बहुत अच्छी है, ममता दीदी बिना पैसे से चुनाव जीतती है, पैसे जीतती है, उसके पास पैसा नहीं। सोनिया गांधी के पास कितना पैसा है उसकी कोई बात नहीं होगी क्या, एक सर्वे आया है वर्ल्ड की फोर्थ नंबर की रिचेस्ट पॉलिटिशियन सोनिया गांधी, वर्ल्ड की इंडिया की नहीं वर्ल्ड की। लेकिन हमारी सोच ऐसी है कि मायावती के पास पैसा होना ये बात हमको हजम ही नहीं होती, क्योंकि हमें हजम होने की आदत लगी है कि ममता के पास पैसा हो सकता है,
जयललिता के पास पैसा हो सकता है, सोनिया के पास पैसा हो सकता है, हमें ये इस शिक्षा से, यहां हमारा फुले का जो फोर्स है ना, फुले इसलिए हमें यहां फोर्स करते हैं, फुले ट्राइज टू रिहैबिलिटेट अस साइकोलॉजिकली, एक नया अंदाज है फुले का, म्हणजे फुल्यांची मेथडच फार वेगळी आहे. त्यांनी जे बघा परशुरामालाच पत्र लिहिले, देवाला पत्र लिहिणारे महात्मा फुले देशातले पहिले. नोटीस काढलं हा ते ओ माय गॉड पिक्चर मध्ये आले ते फुल्यांचं पहिलं आहे खरं म्हणजे. फुल्यांनी पत्रच लिहिलं, हे बा परशुरामा हे पत्र मिळाल्यापासून 14 दिवसाच्या आत हजर हो. नोटीस फुल्यांचं अटॅकच सायकोलॉजिकल आहे. त्याला कुणबी आपले कुणबे मणी आहेत आपल्याकडे, कुणबे माहितीये ना मणी बिणी, मार माजला की काय होतं, कुणबी माजला की काय होतं, आहे ना माहित मणी चढपरच्या. ते फुले म्हणाले कुणब्याला, पाच पाच बायका कशाला करतोस रे, मेल्यानंतर चौघीने खांदा धरायला, पाचवीने मडकं धरायला. फुले फार हिट करायचे वेगळ्या पद्धतीनं, फारच वेगळ्या पद्धतीने. ते असं त्यांनी इट करायचे की हा जो मिस प्रपोगंडा असतो, त्या मिस प्रपोगंडामध्ये कशा पद्धतीनं सोशो पॉलिटिकल कल्चरल आपल्या ज्या मुवमेंट आहेत, त्या मुवमेंट मधल्या लोकांना हे सगळं भोगावं लागतं, आणि म्हणून जे जे आंदोलनाचे ऍक्टिव्हिस्ट आहेत त्यांनी लक्षात घ्यावं, लीडर्स अँड वर्कर्स बी अवेअर फॉर ग्रोथ ऑफ पार्टी, डोंट डिपेंड ऑन मीडिया. मीडियाचे चक्कर में नहीं रहने का, तुम कहेंगे मीडिया चाहिए, अब कितना कॉम्पीट करोगे. वो बेचारा एक अकेला आदमी है, वो ऐसा ऐसा करता है ना, क्या नाम है उसका, हाँ पप्पू कभी पास नहीं होगा, हाँ वो ऐसा ऐसा करता है. अब उसको प्रोजेक्शन के लिए 500 करोड़ अकेले के, अब कैसे हम कॉम्पीट करेंगे भाई, कैसे कॉम्पीट करेंगे. वो दूसरा दाढ़ी वाला, उसके प्रोजेक्शन के लिए 400 करोड़, 11,000 करोड़, अब उसके 11,000 करोड़ चाय वाला, उसकी बेचारी की बीवी है, लड़का है, लेकिन किसी को पता नहीं, 90% लोगों को पता नहीं कि उसको बीवी है, उसका लड़का है पता. आणि आपल्या दलित नेत्याचं सगळं आतलं बाहेरलं सगळंच असतं बाहेर वेबसाईट. क्यों सिस्टम, सिस्टम कैसे काम करते, उसकी बीवी है उसका लड़का है ये इसकी कोई खबर नहीं देगा. बहुत से लोगों को लगता है बाल ब्रह्मचारी है, ये इस तरह का प्रोपेगेंडा होता है. तो हमारे डोंट रन आफ्टर मीडिया, ये पॉलिसी होनी चाहिए. हमारे लोगों को बहुत चमकेश बनने की आदत है, पब्लिसिटी, चीप पब्लिसिटी, मेरा फोटोशॉप क्या है, मेरा ये हो, बहुत पब्लिसिटी की आदत है. जेनुइन वर्कर ने इसके पीछे दौड़ने की जरूरत नहीं, एंड डोंट गेट कैरिड अवे बाय मनोवादी प्रोपोगंडा मीडिया, कैरिड अवे. बहुत लोग अपने कैरिड अवे, आपल्याला एक एक आता उदाहरण नाव असेल दिली तर अडचण होते. अनेक माणसं आहेत, बघू माझा फोटो कसा छापून आला, डाव्या बाजूने बघितला मी बाबासाहेबांसारखा दिसतो की नाही, आता उजव्या बाजूने बघितला तू गांधी सारखा दिसतो असं म्हणायचं. हद पाहिजे ना, डोंट गेट कॅरिड अवे. बघा बघा, मला सदाशिव पेठेतल्या लोकांनी निमंत्रण दिलं, मी किती महान माणूस आहे. अरे सदाशिव पेठेतल्या लोकांनी बोलवल्यानंतरच महान होतो का, इज अ क्रायटेरिया. तर या छोट्या छोट्या जरी गोष्टी असल्या तरी आपल्याला या आंबेडकरी मुवमेंट मध्ये जेव्हा आपण नवीन पिढी त्याच्याकडे बघत असतो त्याचबरोबर काही गोष्टीमध्ये हे का, बाबासाहेबांचं सगळ्यात आंदोलनातली पहिली डिमांड आहे 1919 वेन बाबासाहेब वॉज अ मिअरली अ प्रोफेसर ऑफ पॉलिटिकल इकॉनॉमी इन सेदन कॉलेज. काही संघटन नव्हतं बाबासाहेबांचं, शेड्यूल कास्ट फेडरेशन नाही, बहिष्कृत हितकारिणी सभा नाही, कारण बहिष्कृत हितकारिणी सभा 1924 साली स्थापन झाली, आणि 1919 साली साऊथ बोरे कमिशन आलं होतं मुंबईला. साऊथ बोरे कमिशन, आणि साऊथ बोरे कमिशन हा मुद्दा असेस करत होतं की देशातल्या जनतेला मताचा अधिकार द्यावा की न द्यावा. आणि त्यावेळेला साऊथ बोरे कमिशन इन्व्हायटेड बाबासाहेब आंबेडकर टू गिव्ह अ टेस्टिमॉनी
कोणत्या आधारावर बोलवलं बाबासाहेबांना? बाबासाहेब वॉज द फर्स्ट ग्रॅज्युएट अमंग द अनटचेबल्स इन अ बॉम्बे प्रोव्हिन्स. फर्स्ट ग्रॅज्युएट अमंग द अनटचेबल्स तो क्रायटेरिया, त्याच्यावरती बाबासाहेबांना बोलवलं. तर बाबासाहेबांनी सांगितलं की फर्स्ट माय पीपल नीड भाकरी द्या नाही म्हणाले, राईट टू वोट. दिस इज द क्लक्स. नाही हमें पाणी नाही पिण्या को मिळ रहा, पाणी दे. 1919 बघा, स्वातंत्र्य 1947. गिव माय पीपल राईट टू वोट. आता त्या राईट टू वोटची पॉवर पुढची मी काय तुम्हाला समजवायची गरज नाही. राईट टू वोट याचं काय मूल्यांकन आहे, ते मूल्यांकन पॉवर स्ट्रक्चरच्या गेममध्ये आम्हाला समजवायला फारशी आता आजच्या दिवसामध्ये तर समजवायची गरज नाही. सो व्हॉट वी शुड डू, व्हॉट इज आवर ड्युटी, व्हॉट शुड बी डन. ऍक्च्युली व्हॉट शुड बी डन, इवन रशियामध्ये क्रांती झाल्यानंतर लेनिन या नावाने एक आर्टिकल लिहिलं होतं, व्हॉट शुड बी द डन, व्हॉट शुड बी डन नेक्स्ट अजेंडा, व्हॉट इज आवर नेक्स्ट अजेंडा. आज आम्ही सगळ्याला जर स्वतःला प्रिपेअर करत असतो तर लेट अस वन हाऊ आय वी कॅन बी अ पार्ट ऑफ सच अ हिस्टॉरिकल मुवमेंट. आम्ही या सगळे मुवमेंटचे सहप्रवासी कसे होणार आहोत, कैसे बनेंगे हम लोग, ये पहला सवाल है. हाउ कैन आई वी कंट्रीब्यूट टू सच मूवमेंट, कैसे हम योगदान कर सकते हैं. दूसरी, तीसरी, हाउ कैन आई वी प्ले एन इफेक्टिव रोल इन इट, इसमें मैं अपना रोल कैसे अदा कर सकता हूं. फोर, इन व्हाट कैपेसिटी, एक थिंकर के नाते, फाइनेंसर के नाते, कैंपेनर आर्टिस्ट के नाते, लीडर के नाते, वर्कर के नाते, सिंपथाइजर के नाते, प्रपोजेटर के नाते, प्लानिंग एनीथिंग विच आई कैन परफॉर्म, डिसाइड होना जरूरी. ऑर्गेनाइजर, ट्रेनर, कैंपेनर, फंडरेजर, पॉलिसी एनालिस्ट, मीडिया एनालिस्ट, एक्टिविस्ट, दीज आर द सच एग्जाम्पल्स. मैं कौन सा रोल कर सकता हूं, जरूरी नहीं कि आप हर कोई पॉलिटिशियन का रोल करें, जरूरी नहीं. कौन सा तो रोल मैं कर सकता हूं, आई मस्ट डिसाइड हाउ कैन आई वी रियलाइज द विजन ऑफ डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर रूल इंडिया. ये सबसे बड़ा, हमारे में से लोग होते हैं कि नहीं मेरा स्वप्न ये है, मेरा स्वप्न ये है, मेरा स्वप्न क्या है बाद में चला जाए, बाबा साहब का स्वप्न क्या है ये इंपॉर्टेंट. मेरी विजन ये है कि मेरे गांव में पावर सिटी प्लांट बने. बाबासाहेबांनी असे काही खासगी प्लांट बनवत बसले नाही. बाबासाहेब गिव द रोड स्पेस मीन्स टू गो टू दॅट, दॅट इज एक्झॅक्ट. ये अगर हम ये तय कर ले तो फिर हमें आसान होगा आगे चलने के लिए. और इसलिए कुछ वर्किंग फॉर्म्युला है, जो फॉर्मूला बहुत जरूरी है. एक वर्किंग का फॉर्मूला है, देखो, एक ऑर्गेनाइज नेटवर्क होना चाहिए, जो आपने अभी थोड़े समय पहले स्वप्निल ने बताया था, बिना नेटवर्क तो चलता नहीं. ये देखो, हैव अ फेथ. कॉन्फिडेंस लेस लोगों का सबसे बड़े असेट होता है कॉन्फिडेंस का होना, रिसोर्सेस का नहीं. रिसोर्सेस कम्स आफ्टरवर्ड्स. कॉन्फिडेंस ही नहीं, हम कर सकते हैं, हम चला सकते हैं. बाबा साहब का आंदोलन इसमें कॉन्फिडेंस की, देखो बाबा साहब उस वक्त रूल इंडिया कह रहे तो क्या कॉन्फिडेंस के बिना कह रहे. कांशीराम जी बार बार कहते थे हम इस देश को प्रबुद्ध भारत बनाकर रहेंगे, छोड़ेंगे, बिना कॉन्फिडेंस होता है. कॉन्फिडेंस का हाई लेवल होना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारा समाज कॉन्फिडेंस लेस लोगों का समाज है, जिनमें बहुत कॉन्फिडेंस की कमी है. तो जो समाज को बदलना चाहते, लीड करना चाहते, ऑर्गेनाइज मोड करना चाहते, उनमें ये कॉन्फिडेंस की लेवल बहुत हाई होनी चाहिए. फॉलो अंबेडकराइट एडवाइस, अंबेडकर्स एडवाइस, पे बैक टू सोसाइटी आपने डिस्कस किया, टाइम टैलेंट ट्रेजर, एक एजुकेटेड एम्प्लॉयज के नाते मेरा फर्ज पूरा करना चाहिए. डू नॉट बी विक्टिम ऑफ ईगो इंसल्ट एंड क्रैप कल्चर.
अब ये हमारे में तो बहुत परंपरा है ना, है कि नहीं? ईगो इंसल्ट क्रैप कल्चर, क्रैप कल्चर समझते? क्रैप कल्चर नीचे नीचे खींचने वाली, हाँ केकड़ा का। तो ये अपने आंदोलन में तो बहुत बड़े पैमाने पे, क्योंकि थियोरटिकल लेवल पे अंबेडकरिज्म इजी लगता है, प्रैक्टिकल लेवल में और उसकी डिफिकल्टीज है, प्रैक्टिकल लेवल पे और उसकी डिफिकल्टी है। और प्रैक्टिकल लेवल पे डिफिकल्ट करते करते देखो आपके आरपीआई के नेता देखो भाषण देते हैं, मैं कहा इश्यू थे ना बीजेपी के लिए सड़क चल रहा तो कहा आपले आरपीआई वाले एकत्र होते हैं, अरे वो कराए कोणी कराए कोणी ते करायला काय बाळ ठाकरे वरून खाली येईल, म्हणजे जस्टिफाय कसं करायचं? म्हणून प्रॅक्टिकल जे आंबेडकरिझम आहे ते थोडंफार वेगळं आहे, थिओरॉटिकल आंबेडकरिझम वनते, प्रैक्टिकल अंबेडकरिज्म फार चैलेंज है, कारण इस समाज के साथ आप लोगों के साथ रिश्ता होता है, नाता होता है, और इसलिए हमें ये इसको पार करना पड़ेगा। ईगो है, इंसल्ट है, कभी अच्छा लगेगा कुछ लोगों को, चलो आपके ऊपर फूल देंगे। ये जब भी फूल देते ना तो मैं हमेशा फूल लेते वक्त देखता हूं, ये जिंदे आदमी को भी मरते मिलते और मरे हुए आदमी को, इसका क्या है? वो हमेशा जिंदे आदमी के भी आप मरोगे तो भी मिलने वाले हैं, लेकिन अरे भूखे में वाला सांभ उसका डेकोरेट करो घरे घूम जाए हर आनंद हो तो लगा। अब छोटे छोटे मामलों में अगर इतना खुशी होता है तो इंसल्ट बर्दाश्त नहीं होता, ये प्रैक्टिकल लेवल की बात है। मैं आपको सीधा बता रहा हूं, सीधा बता रहा हूं, आप समझ लो इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। बांसेब के जमाने में बीएसपी नहीं थी तब, बांसेब के जमाने में दिल्ली पे दफ्तर था, वो दफ्तर में खापड़े नाम का एक साथी, अभी तो नहीं है बेचारा मर गया, बाबा कांचीराम जी का साथी, वो बैठा था पीछे बाबा साहब की तस्वीर थी। तब साउथ इंडिया का एक वर्कर आया और उसने बाबा साहब को तस्वीर को देख के पूछा ये कौन है? वो वर्कर नहीं होगा, कोई ऐसे कनेक्टेड के कारण आया होगा, वर्कर होता तो सवाल क्यों पूछता, ये कौन है? जस त्याने विचारलं नाही कौन है ते खापडे उठले त्याला मारायलाच लावले, म्हणजे आता ह्याचं मी काय करू, याला काय सांगू? आणि ते एवढे चिडले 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 आणि नंतर रडायला चक्क बसते, हे काही किस्से नाही, रडायला मी म्हणजे रो पडे की बोले देखो या आदमी के कारण हम सब कुछ है, इसको जानता नाही आदमी, आणि रोपले आणि तेवढ्यात कांशीराम जी आले। कांशीरामजीने बोलले खापडे तो रो रहा, बोले खापडे क्या हो गया? ते खापडेने सांगितलं, कांशीराम रडले, कांशीरामजी म्हणाले खापडे किस्से समजना चाहिए, हमें कितना काम करना पड़ेगा। ये आदमी का क्या कसूर है? ये इंडिकेटर है हमारे लिए, इससे कितना काम करना पड़ेगा। और आज भी चलो जवार में, चलो मोखाड़ा में, चलो वाड़ा में, चलो कितने आदिवासी बाबा साहब का नाम जानते हैं? महाराष्ट्र के थाना मोखाड़ा जवार के आदिवासी की मैं बात कर रहा हूं, कॉन्फ्रेंस सेमिनार छोड़ो वो एक अलग बात है, कितने आदिवासी आपको ऐसे मिलेंगे कि हम बाबा साहब का नाम नहीं जानते। आज 2014 में किसी को गलत फहमे तो कभी हमारे साथ चले, मैं खुद लेके जाऊंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये इंडिकेटर है, इंडिकेटर है। एक तरफ अगर हमारी उपलब्धि है कि हमारे कुछ लोग आज विदेश में जाके बैठे आईटी प्रोफेशन के कारण, ये भी तो सच्चाई, लेकिन ये भी तो सच्चाई कि हमारे पीछे कितना अंधार है, और इसको भी स्वीकारना पड़ेगा। और इसीलिए ये ईगो इंसल्ट क्रैप कल्चर इससे ऊपर उठना चाहिए, कभी खुश नहीं होनी चाहिए कि मेरा बहुत बड़ा सत्कार किया, मेरा बहुत बड़ा इंसल्ट किया, वो इंसल्ट की भी बड़ी बात है, ये भी प्रैक्टिकल है। फिर कांशीराम साहब की बात है कि दो वर्कर झगड़त होते, दोनों वर्कर झगड़त होते, आपको समझने के लिए हिंदी में बताता, बहुत झगड़ते थे, और झगड़ते थे फिर उसमें से दोनों पहुंचे कांशीराम साहब के पास, एक बोलता है साहब मैं आज से काम नहीं करूंगा, क्योंकि पहले ऐसे होता था पर्सनल, ये हमारे उड़कुड़े हैं साहब इससे काम नहीं होगा, तो
सामने बोले क्यों नहीं काम करेगा, तो बोले इसलिए मैंने बहुत बड़ा इंस्टॉल किया। साहब बोले ठीक है भाई मत कर, मत कर, तेरा इंसल्ट तो बाबा साहब अंबेडकर से इंसल्ट से बड़ा है, तेरा इंसल्ट महात्मा फुले से इंसल्ट से बड़ा है, तू बड़ा आदमी है तू मत काम कर। ये साइकोलॉजी ऑफ द मूवमेंट, साइकोलॉजी ऑफ द वर्कर्स जो साथ में चलते चाहे ऑर्गेनाइजेशन हो, इस बात को ध्यान में रखना चाहिए। ये तो आपको मालूम है, अप्रोच गलत नहीं होने चाहिए, कलेक्टिव फंक्शनिंग में विश्वास करना चाहिए, ये बात भी बहुत जरूरी है। अंडरस्टैंड इमीडिएट एंड अल्टीमेट टारगेट्स, 2040 इलेक्शन आ रहा है वो इमीडिएट टारगेट है, आप समझो। अप्रिशिएट अदर एफर्ट्स एंड लर्न टू रिस्पेक्ट देयर स्पेस, ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। हम अपने आंदोलन में अपनी स्पेस को ही मैनिपुलेट करते चलते हैं। मेरे जैसा कोई लीडर होगा या होना चाहिए इस बात को हम नहीं मानते, इससे दलित लीडरशिप नहीं उभरती। दलित लीडरशिप क्यों नहीं उभरती, ये इसका कारण है। किसी भी प्रांत में, चाहे वो एम्प्लॉयज के प्रांत में हो, एजुकेटेड लोगों के प्रांत में हो या पॉलिटिक्स में, हम स्पेस नहीं देना चाहते किसी को, या स्पेस दे गई तो उसको बर्दाश्त नहीं करते और इसलिए भी तकलीफ होती है। और फिर आखिरी कि देखो भाई विवेक साहब जर्नलिस्ट में है लेकिन ये कोई ठीक नहीं है, ये पॉलिटिक्स में है ये कोई ठीक नहीं है, ये एजुकेशन में ये कोई ठीक नहीं है, ये रिलीजन में ये कोई ठीक नहीं, और ठीक क्या है? नहीं नहीं ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, मतलब ये 75% भी ठीक है ना, 25% कम है तो 25% का गलत है। अब देखो सोशियो पॉलिटिकल मूवमेंट में परफेक्शन का कोई मॉडल नहीं होता, दुनिया में कोई परफेक्शन का मॉडल नहीं होता, जो मॉडल होते हैं वो खाली प्रोबेबल मॉडल होते हैं, प्रोबेबल। उस प्रोबेबल मॉडल में तुमको बेस्ट मॉडल चुनना होता है, जिसे परफेक्ट मैनेजमेंट साइंस है, वो प्रोबेबल मॉडल में तुमको बेस्ट मॉडल चुनना होता है, और बेस्ट मॉडल ये आइडियल मॉडल नहीं होता है, बेस्ट मॉडल ये अवेलेबल मॉडल होता है, उसको स्वीकारना पड़ता है। पंडित कल्याण सिंह को क्यों स्वीकार करें, अवेलेबल मॉडल, वो बेचारा आज मर गया कल मर गया वो क्या अवेलेबल मॉडल, कारण कुछ भी हो लेकिन वो मॉडल को क्यों स्वीकारते हैं और हम क्यों नहीं स्वीकारते, क्यों नहीं स्वीकारते? बाबा साहब ने सांगितले माझी अखिल भारतामध्ये रिपब्लिकन पार्टी असली पाहिजे, आम्ही दादासाहेबांना सोडून कधी आणि शिवराजला बघितलंच नाही, आजही आम्ही बघायला तयार नाही। हा आपल्या संघटनेचा अध्यक्ष कोण आहे का, बौद्ध आहे का, बघा जरा खात्री करून घ्या, बौद्ध नसून तर नाही का माहिती, कसं व्हायचं कसं व्हायचं? इसीलिए हमारे परफेक्शन के कोई मॉडल नहीं होते, वी मस्ट ट्राई टू रीच नियर टू द परफेक्शन मॉडल, अगर ये नहीं करोगे तो हमारे पास वर्किंग मेथोडोलॉजी, और इसीलिए अगले बार मिलने तक, कभी मिलेंगे मुझे पता नहीं, कम से कम चुनाव तक तो नहीं मिलेंगे मुझे पता है, लेकिन भाई बिल्कुल समय नहीं देने वाला, क्योंकि ये देखो मूवमेंट को समझना, उसमें एक्टिव रहना ये कंटिन्यूस प्रोसेस है, ये बिल्डिंग प्रोसेस है, कैपेसिटी बिल्डिंग इंडिविजुअल लेवल पे मूवमेंट लेवल पे, ये कंटिन्यूस प्रोफेशन एक प्रोसेस है। ये प्रोसेस में जो हॉबी मानते हैं इस बात को हॉबी, वो बहुत जल्दी आउट हो जाते हैं, जो मिशन मानते हैं वो बहुत से परमानेंट रहते हैं, लेकिन जो परमानेंट रहते हैं उनके काम में भी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, काम में कंसिस्टेंसी नहीं है कन्विक्शन है तो भी कोई थोड़ी और गफलत है। और इसीलिए अगर हम यह चाहते हैं कि हम अपने महापुरुषों के, उसमें से प्राथमिक रूप से बाबा साहब अम्बेडकर के, सारे महापुरुषों के हम लायक फॉलोअर हैं, तो उसको प्रूव करना पड़ेगा, सिर्फ क्लेम करके फायदा नहीं कि वी आर द ओनली कैपेबल फॉलोअर्स, वी आर द जीनियस फॉलोअर्स, नो, यू विल हैव टू प्रूव टाइम एंड अगेन, एंड देयरफॉर जो भी सारे हमारे ये सारे प्रोसेस में, एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, फॉरगेट व्हाट अदर्स से अबाउट यू, इंपॉर्टेंट इज What you are doing, मैं जो काम कर रहा हूं उसके ऊपर टीका टिप्पणी होना है,
होना ही। अगर मैं सही हूं तो मुझे परवाह नहीं करनी चाहिए, परवाह नहीं करनी चाहिए, क्योंकि सही काम करते वक्त रोड़े आएंगे, रोड़े को पार करना किसी भी कीमत पर ही आपको करना होगा। और इसीलिए अगर काम सही है तो आपने बाकी पन चिंता नहीं करना चाहिए। टू सम अप द होल प्रोसेस, वंस अगेन आई टेक यू टू द वंस अगेन मैसेज ऑफ बाबा साहब। क्या मैसेज है, रीड करो। यू मस्ट हैव अ फर्म बिलीव इन द सेक्रेटनेस ऑफ अवर गोल। क्या है जिंदगी का गोल, मूवमेंट का गोल, उसके ऊपर विश्वास होना चाहिए, पवित्रता के ऊपर विश्वास होना चाहिए। नोबल इज यूर एम एंड सब्लिम एंड ग्लोरियस इन यूर मिशन। ये बाबा साहब के खुद के अल्फाज है। ब्लेस आर दोज हु आर अवेकन टू देयर ड्यूटी टू दोज अमंग हुम दे आर बॉर्न। ब्लेस आर दोज जिनको जिस समाज में पैदा हो चुके उनको अपने ड्यूटी का एहसास है। ब्लेस आर दोज, ग्लोरी टू दोज हु डिवोट देयर टाइम टैलेंट एंड देयर ऑल टू द एमेलरेशन ऑफ अ स्लेवरी। गुलामी से मुक्तता पाने के लिए अपने लोगों के लिए अपना तन मन धन लगाते हैं, वो धन्य है लोग। ग्लोरी टू दोज, ग्लोरी टू दोज हु कीप ऑन देयर स्ट्रगल फॉर द लिबरेशन ऑफ द इनस्लेव्ड इन स्पाइट ऑफ हेवी ऑड्स, कार्पिंग ह्यूमिलेशंस, स्टॉर्म्स एंड डेंजर्स टिल द डाउन ट्रोडन सिक्योर देयर ह्यूमन राइट्स। उस अवस्था तक, उस ऊंचाई तक वो लोग धन्य है। और उस धन्य लोग बाबा साहब कहते हैं, क्या हम अपने आप को उन धन्य लोग में देखना चाहते हैं, शामिल करना चाहते हैं, उतने लायक बनना चाहते हैं, तो हम एजुकेटेड होने के नाते, इंटेलेक्चुअल होने के नाते ये बड़े मूवमेंट को अपने मंजिल तक पहुंचाने में तन मन धन से लगे, ईमानदारी के साथ लगे, सारे प्रयास करें, यही हमारा फर्ज बनता है। इसी नोट के साथ जय भीम, जय भारत। करना है कि भागना है? आपसे तेजी से हम भी दौड़ सकते हैं।